أقول وبالله التوفيق، الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على رسوله وصفيه من خلقه محمد الصادق الأمين القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللہ رب العزت کی توفیق سے دورہ قرآن مجید پارہ نمبر ایک، سورت الفاتحہ کی ہم آیت نمبر ایک سے لے کر سات تک، یعنی کہ مکمل سورت کو آج پڑھنے جا رہے ہیں، اور اللہ کی توفیق سے پہلے پارے میں سورت البقرہ کی آیت نمبر ایک سے لے کر آیت نمبر 141 141 تک کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. سورت الفاتحہ یہ مکی سورت ہے، مطلب ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. اس کی آیات کی تعداد سات ہے. الفاتحہ کا مطلب ہے کھولنے والی، فتح یفتح سے اسم فائل ہے، الفاتح اور اس کی مونس الفاتحہ. تو چونکہ السورہ کا لفظ عربی میں مونس استعمال ہوتا ہے، تو اسی لیے الفاتحہ کہا گیا، کھولنے والی. سورۃ الفاتحہ، دیکھیں کوئی بھی آپ جب کتاب کھولتے ہیں تو اس کتاب کے شروع میں آپ کو کیا دکھائی دیتا ہے؟ آپ کو اس کتاب کے شروع میں ایک مقدمہ دکھائی دیتا ہے جس کے اندر اس کتاب کا تعارف ہوتا ہے. تو یاد رکھیے گا، سورۃ الفاتحہ بھی قرآن مجید کا مقدمہ ہے، پیش لفظ ہے. شروع کے اندر جو بھی اس کتاب کا رائٹر ہوتا ہے، آتھر ہوتا ہے، وہ اس کے شروع میں ایک مختصر جامع مقدمہ تحریر کرتا ہے جس کے اندر اس کتاب کی پوری سمری اور لبے لباب بتاتا ہے. تو جان لیجئے کہ الفاتحہ بھی قرآن مجید کے لیے ایسے ہی ہے. پورے قرآن مجید کے مضامین سورۃ الفاتحہ کے اندر موجود ہے. اگر آپ، یعنی یہ بہت عظیم سورت کیوں ہے کہ پورے قرآن مجید کی سمری اس سورت کے اندر ہے. توحید کی تینوں اقسام اس کی ابتدائی آیات کے اندر ہے جو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. آخرت کا تذکرہ ہے، ہدایت کی دعا ہے، اللہ کے انعام یافتہ بندوں کا ذکر ہے، اور ان کے مد مقابل جن پر غضب ہوا یا جو گمراہ ہوئے ان کا تذکرہ ہے. سورۃ الفاتحہ کے مختلف نام ہمیں قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے پتہ چلتے ہیں. اس کا ایک نام ہے فاتحۃ الکتاب، کتاب کو کھولنے والی. اس کا ایک نام ہے ام القرآن، قرآن مجید کی اصل. اس کا ایک نام ہے ام الکتاب، کتاب کی اصل. اس کا ایک نام ہے السبع المثانی، سات آیات مثانی دہرائی جانے والی. اس کا ایک نام ہے القرآن العظیم. اس کا ایک نام ہے سورۃ الحمد، الحمدللہ رب العالمین سے اس کا ایک نام کیا ہے؟ سورۃ الحمد. تو کتنے پیارے نام ہیں. اور اگر آپ دیکھیں نا، یہ کل جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ قرآن مجید کے جو صفاتی نام ہیں، یہ تمام صفات قرآن مجید میں پائی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے جی، سورۃ الفاتحہ کی جو صفاتی نام ہے، یہ تمام صفات سورۃ الفاتحہ کے اندر پائی جا رہی ہیں. تو ہمیں سورۃ الفاتحہ سے محبت کرنی چاہیے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سورتوں سے محبت کرتے. ایک صحابی ہر رکعت کے اندر سورۃ الاخلاص پڑھتے. دیگر صحابہ نے، جو ان کے مقتدی تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بتاؤ کیوں ایسا کرتے ہو، تو وہ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے سورۃ الفاتحہ سے محبت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا سورۃ الفاتحہ سے محبت کرنا، اس چیز نے تمہیں جنت میں داخل کر دیا ہے. یعنی اتنا عظیم کام تم کرتے ہو کہ سورۃ الاخلاص سے محبت کرتے ہو. اللہ اکبر، حبک ایاہ ادخلک الجنہ، تیرا اس سورت سے محبت کرنے نے تجھے. تو قرآن مجید کی سورتوں سے بھی محبت کی جاتی ہے، سورۃ الفاتحہ سے بھی ہمیں محبت ہونی چاہیے. اور ان احادیث کو سننے کے بعد ہمارے دل میں سورۃ الفاتحہ کی محبت مزید پیدا ہو جانی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابی سے فرمایا، الا اعلمک،
नहीं, वो हजरत उबई वाली रिवायत आगे आ रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला उअल्लिमुका अअज़म सूरतिन फिल कुरान, क्या मैं तुझे कुरान मजीद की सबसे अजीम सूरत ना बताऊं, कबल अन अखरुज मिनल मस्जिद, इससे पहले कि मैं मस्जिद से निकलूं। फ़ज़हब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियखरुजा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से निकलने लगे। फ़ज़क्करतुहु, तो सहाबी कहते हैं इस हदीस के रावी, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करवाया कि वो आपने मुझे कहा था कि मैं आपको कुरान की सबसे अजीम सूरत बताऊंगा, सिखाऊंगा। फकाला, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, हिया सबउल मसानी, ये जो सूरत है ना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये सात आयात हैं, सबउ सात आयात है, अल-मसानी दोहराई जाने वाली, हर नमाज में ये रिपीट होती हैं। वल कुरआनुल अजीम, और कुराने अजीम है, अल्लज़ी उतीतुहु, जो कि मुझे दिया गया है। और अगली रिवायत सुनिए, इस रिवायत को सुनकर मजीद दिल में सूरत अल फातिहा की मोहब्बत पैदा होनी चाहिए। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अनुमा की रिवायत है, काला कहते हैं, बैनमा जिबील उकाइदुन इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिब्रीली अमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे, समी नकीद मिन फौकिही, तो एक आवाज को सुना अपने ऊपर से, एक जोरदार आवाज, फरफा रसहु, तो जिब्रील अमीन ने अपना सर बुलंद किया, आसमान की तरफ देखा, फकाला, और कहा, हाजा बाबु मिन समा, ये एक ऐसा आसमानी दरवाजा है, फुतिहल योम, जो आज खोला गया है, लम युफ्तह कत्तु इल्ला ल्योम, आज के दिन से पहले यह कभी नहीं खोला गया। फनाजल अमीन हु मलकुन, उस दरवाजे से एक फरिश्ता नाजिल हुआ है। फकाला, और जिब्रील अमीन कहते हैं, हाजा मलकुन नजल इलल अर्दी लम यंजिल कत्तु इल्ला ल्योम, आज पहली मर्तबा ये फरिश्ता जमीन पर नाजिल हुआ है, उससे पहले कभी नाजिल ही नहीं हुआ, कभी जमीन पर ये नहीं उतरा। तो वो फरिश्ता भी अजीम होगा, पहली मर्तबा जमीन की तरफ आ रहा है, जो पैगाम लेकर आ रहा है वो भी बड़ा अजीम होगा। तो फसल्लमा, उस फरिश्ते ने सलाम किया, वकाला, और कहा, अब शिर बि नूरैनि ऊतीता हुमा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको दो नूरों की खुशखबरी हो, जो दोनों आपको दिए गए हैं, लम युक्ता हुमा नबी उन कबला का, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले किसी नबी को ये दो नूर नहीं दिए गए। और देखिए ये दो नूर कौन से हैं, फातिहतुल किताब सूरतुल फातिहा, व खवातीमु सूरतुल बकरा, और सूरतुल बकरा की आखिरी आयात, आमनर रसूल से आखिर तक, ये दो ऐसे नूर हैं जो आपसे पहले किसी नबी को नहीं दिए गए। अल्लाह अकबर, वही तो दीगर अंबिया पर भी उतरी, लेकिन ये जो दो वही आपने अल्लाह आपकी तरफ अल्लाह ने भेजी ना, ऐसी वही अल्लाह ने किसी नबी की तरफ नहीं भेजी। लन तकरा बिहर्फ मिन्हुमा इल्ला उतीतहु, आप इनका एक हर्फ भी नहीं पढ़ेंगे मगर आपको वो दे दिया जाएगा। तो देखिए ना, सूरतुल फातिहा के अंदर हम अल्लाह से हिदायत मांगते हैं, अगर इस यकीन के साथ मांगे कि अल्लाह तेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बताया कि एक हर्फ भी नहीं पढ़ोगे मगर वो तुम्हें दे दिया जाएगा, तो अल्लाह तुझसे हिदायत की दुआ मांगते हैं इस उम्मीद के साथ कि तू हिदायत देगा सीधे रास्ते की। अल्लाह अकबर, सही मुस्लिम की रिवायत। तो चलिए, कुरान मजीद का पहले पारे का पहला सफा शुरू करते हैं। पहला पारा है उसका सफर नंबर 1 है, सूरतुल फातिहा मुकम्मल हो रही है इस पेज पर, सूरतुल बकरा शुरू हो रही है, तो सूरतुल फातिहा की 1 से 7 तक आयात हैं, सूरतुल बकरा की 1 से 4 तक आयात हैं। इस पारे के मौजूदात के अंदर अल्लाह की तारीफ है, हिदायत की दुआ है, ऐसी किताब है जो किताब हिदायत है, इसमें कोई शक नहीं है, और फिर मुत्तकीन जिनके लिए ये किताब हिदायत है वो कौन है, उनकी क्या सिफात है, तो ये मौजूआत हम पहले पेज के अंदर कवर करने जा रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दु तमाम तारीफें, ये जो असल में लफ्ज है ये है हम्द, और इसके शुरू में अलीफ लाम, इसको कहते हैं इस्तिगराक। क्या मतलब इस्तिगराक का, क्या मतलब इस्तिगराक का, मतलब है कि हर तरह की हम्द, और हम्द अल्लाह की ऐसी तारीफ को कहते हैं जो अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए की जाए।
हम्द अल्लाह की ऐसी तारीफ जो अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो कि तमाम जहानों का रब है। रब्बिल आलमीन तमाम जहानों का रब है। तो ये जो चार आयात तक ना, आयत नंबर 2, 3, 4 में अल्लाह रब्बुल इज्जत की चार सिफात को बयान किया गया। पहले अल्लाह का जाती नाम लिल्लाही, लफ्ज अल्लाह ये अल्लाह का जाती नाम है और बाकी अल्लाह के सिफाती नाम है। तो पहली सिफत आई रब्बिल आलमीन, दूसरी सिफत आई अर्रहमान, तीसरी सिफत आई अर्रहीम, चौथी सिफत आई मालिक यौमिद्दीन। अर्रहमान बहुत मेहरबान, मुबालगे का लफ्ज है, अलिफ नून आखिर में आ रहा है, बहुत रहम करने वाला। अर्रहीम इसका मतलब ही है रहम करने वाला। तो फिर दोनों में फर्क क्या है? अर्रहमान का मतलब भी रहम करने वाला, अर्रहीम का मतलब भी रहम करने वाला। अर्रहमान के अंदर इशारा है उसकी रहमत की वुसअत की तरफ के बहुत रहम करने वाला है, और अर्रहीम के अंदर इशारा है तसलसुल की तरफ कि हमेशा रहम करने वाला है, उसकी रहमत की बारिश कभी थमती ही नहीं। तो दोनों जो लफ्ज है ना, दोनों का मादा एक है, रा हा मीम, रहम, दोनों का मादा एक है रा हा मीम। तो फर्क अर्रहमान में बहुत का माना है कि बहुत मेहरबान, और अर्रहीम हमेशा मेहरबान। मालिक यौमिद्दीन, मालिक है बदले के दिन का, मालिक ही मालिक है, यौम दिन, अदीन बदले का। अदीन का क्या मतलब है जी? बदला। अरबी जुबान में दीन का लफ्ज बदले के लिए भी इस्तेमाल होता है और दीन का लफ्ज दीन के लिए भी इस्तेमाल होता है, मतलब दीन इस्लाम, जिंदगी गुजारने का निजाम, जिंदगी गुजारने का तरीका। इय्याका तेरी ही नअबुदु, हम इबादत करते हैं, व इय्याका और तुझी से नस्तईनु, हम मदद मांगते हैं। ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। गौर कीजिए, दो चीजें हैं जिनका हम इकरार कर रहे हैं, अल्लाह की इबादत और अल्लाह से मदद। आपस में क्या ताल्लुक है? मतलब हम अल्लाह की इबादत के लिए भी हमें अल्लाह की मदद चाहिए, अल्लाह की तौफीक चाहिए। अल्लाह की तौफीक उसकी मदद के बगैर हम अल्लाह की इबादत भी नहीं कर सकते। देख लीजिए कितने ऐसे लोग हैं, नमाजें पढ़ी जा रही हैं, मस्जिदें बेआबाद हैं, बाजार आबाद हैं, अल्लाह की तौफीक नहीं है। ए अल्लाह हम तुझसे तेरी मदद चाहते हैं तेरी इबादत करने के लिए भी। बाकी मामलात के अंदर भी ए अल्लाह हम तेरी मदद चाहते हैं, लेकिन खास तेरी इबादत के लिए भी हमें तेरी मदद तेरी तौफीक की जरूरत है। अल्लाह हू अकबर। और आपके इल्म में है ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से ही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक जब बंदा सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं ना नमाज के अंदर, नफली नमाज है या फर्जी नमाज है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी एक एक आयत के बदले में जवाब देता है। बंदा जब ये कहता है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं हामिदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हमद की, तारीफ की। जब बंदा कहता है अर्रहमान अर्रहीम, तो अल्लाह फरमाता है अथना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना की। जब बंदा कहते हैं मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह फरमाते हैं मज्जदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की, उसने कहा कयामत के दिन का, बदले के दिन का मालिक अल्लाह है। और जब बंदा कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह फरमाते हैं कि मेरी और मेरे बंदे के दरमियान है, और अब मैं अपने बंदे को वो दूंगा जिसका वो सवाल करेगा। तो गौर कीजिए बंदा किसका सवाल करता है। देखिए जी, बंदा सवाल करता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिना हिदायत दे हमें, अस्सिरात रास्ते की, अल मुस्तकीम सीधे, ए अल्लाह हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे दे, ए अल्लाह हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे दे। अब जरा आप गौर कीजिए ना कि देखें ये सूरतुल फातिहा को कौन पढ़ते हैं? हम मुसलमान पढ़ते हैं, तो मतलब हम मुसलमानों को भी हिदायत की जरूरत है। कभी ये ना समझिए कि आप मुसलमान हैं तो बस आप बख्शे बख्शवाए गए हैं, आप पक्के, आपके पास जन्नत का टिकट है आपके हाथ के अंदर चुके आप मुसलमान हैं। नहीं, जो जहन्नम है वो सिर्फ कुफार के लिए नहीं है,
मुसलमानों में से भी जो कबीरा गुनाह करने वाले हैं, शिर्क की हालत में या कुफर की हालत में मरने वाले हैं, चाहे वो मुसलमान है, वो भी जहन्नम में जाने वाले हैं। अल अयादु बिल्ला, हम अल्लाह की पनाह तलब करते हैं जहन्नम से और उसके अजाब से। तो हमें भी हिदायत की जरूरत है। अच्छा, हिदायत की दो किस्में हैं जो कुरान मजीद के अंदर हैं। एक है रास्ता दिखाना और दूसरा है मंजिल मकसूद तक पहुंचाना। समझ आ गई? पहला क्या है? रास्ता दिखाना, यह भी हिदायत होती है, और दूसरा मंजिल मकसूद तक पहुंचाना। अंबिया रसूल का काम था हिदायत की पहली किस्म रास्ता दिखाना, मंजिल मकसूद तक पहुंचाना यह अल्लाह का काम है, यह अल्लाह की तौफीक है। तो जब हम अल्लाह से ये कहते हैं ना अल्लाह इहदिनस सिराते मुस्तकीम, तो हम दोनों चीजों का सवाल करते हैं, अल्लाह हमें रास्ता दिखा भी और अल्लाह उस रास्ते तक पहुंचा भी, मंजिल मकसूद तक पहुंचा भी उस रास्ते पर चला चलाकर। तो अल्लाह हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की। अब सवाल ये पैदा हुआ कि वो जो सिरात है, रास्ता है, मुस्तकीम उसकी सिफत है सीधा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा एक लाइन खींची, बाकायदा एक लकड़ी से लाइन खींची, उसके दाएं बाएं छोटी छोटी लाइंस खींची, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये सिराते मुस्तकीम है, ये सीधा रास्ता है, और इसके दाएं बाएं बहुत से छोटे रास्ते हैं गुमराह करने वाले, तुम सीधे रास्ते पर रहना। अच्छा, वो रास्ता किन का है? हर नमाज में हम ये पढ़ते हैं ए अल्लाह सिराते मुस्तकीम की हिदायत देना। सवाल यह पैदा होता है किन का रास्ता? कुछ मजीद वजाहत, तो अल्लाह ने वजाहत कर दी सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर अनअमता, ए अल्लाह तूने इनाम किया अलैहिम उन पर, ए अल्लाह जिन बंदों पर तूने इनाम किया उन लोगों का रास्ता। अब अगला सवाल यह पैदा होता है कि वो कौन है जिन पर अल्लाह ने इनाम किया? तो कुरान मजीद की आयत से ही उसका जवाब मिलता है, अनअम अल्लाहु अलैहिम, चार तरह के लोग हैं, मिनन नबीयीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन। ए अल्लाह ये चार तरह के लोग हैं जिनके रास्ते पर चलने की मैं तुझसे दुआ मांग रहा हूं। समझ आ गई ना आपको? तो मतलब आप हर नमाज के अंदर अल्लाह से दुआ मांगते हैं, अल्लाह अंबिया के रास्ते पर चला, सिद्दीकीन के रास्ते पर चला, शोहदा के रास्ते पर चला, सालहीन के रास्ते पर चला। अल्लाह अकबर। तो देखे ना, उसके बावजूद अगर फिर कोई अंबिया को फॉलो नहीं करता तौहीद के अंदर या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं करता, तो मतलब फिर आप नमाज के अंदर मुखलिस नहीं है दुआ मांगने में। हर नमाज में तो आप कह रहे हैं नबियों के रास्ते पर चला, और फिर खुद उस रास्ते को छोड़कर दाएं बाएं हो रहे हैं। पता चल जाता है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, ये सुन्नत है, ये सवाब है, नहीं करते तो क्या ये नबी के रास्ते पर चलना है? पता चल जाता है ये अल्लाह के नेक बंदों का रास्ता है, सहाबा किराम का तरीका है, ये रास्ता है, नहीं चल सकते उस पर। तो मतलब हम सूरतुल फातिहा जो हर नमाज की हर रकत में पढ़ते हैं ना, हम उसके अंदर मुखलिस नहीं है उस दुआ में। मुखलिस होते हैं तो फिर उनके रास्ते पर चलने की कोशिश भी करते हैं। अल्लाह युवफ़िकुना व इय्याकुम, अल्लाह हम सबको तौफीक अता करे। लेकिन फिर साथ ही ये बता दिए, अल्लाह इन चार लोगों के रास्ते पर तो चलाना जो इनाम याफ्ते हैं, जिन पर तूने इनाम किया, लेकिन अल्लाह दो तरह के लोग हैं उनके रास्ते पर ना चलाना, और वो कौन है? गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालीन। गैरिल मग़दूब अलैहिम, गैर का मतलब है इलावा, इलावा उनके रास्ते के, अल मग़दूब अलैहिम जिन पर गजब किया गया, अल मग़दूबी गजब किया गया अलैहिम उन पर, ए अल्लाह उनके रास्ते पर ना चलाना जिन पर गजब किया गया, वलद्दालीन और ना उनके रास्ते पर अद्दालीन जो गुमराह हुए, ए अल्लाह इन दो के रास्ते पर ना चलाना जिन पर गजब किया गया और जो गुमराह हुए। तो गौर कीजिए किन पर गजब किया गया, कुरान मजीद से ही पता चलता है कि यहूद वो कौम है जिस पर अल्लाह का गजब नाजिल हुआ, और दालीन से मुराद नसारा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर ये वाज़े फरमाया कि सूरतुल फातिहा की आयत में अल मग़दूबी अलैहिम से मुराद यहूद हैं, इनके पास इल्म था, अमल नहीं करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का भी इल्म था, अच्छी तरह से जानते थे, सच्चे रसूल हैं। आज ही हम पढ़ेंगे सूरतुल बकरा के अंदर, लेकिन उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं ला सके, इल्म था अमल नहीं था, तो अल्लाह का गजब उतरा। तो जब अल्लाह आपको इल्म दे तो उस पर अमल भी कीजिए।
والضالین, ضالین سے مراد نصارہ ہیں, عیسائی. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس عمل تھا, عمل کرتے تھے, لیکن علم کوئی نہیں تھا, علم کے بغیر عمل کرتے تھے, مطلب بدعات اور جہالات کے اندر پڑے ہوئے تھے, ایسے ایسے کام کرتے تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان کو نہیں سکھائے. تو آپ ذرا غور کیجئے نا کہ ہماری امت کون سی امت ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, کل ہم پڑھیں گے انشاءاللہ دوسرے پارے میں کہ ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا, معتدل امت, اعتدال ہے وہ. میانہ روی کیا ہے, وہ اعتدال کیا ہے امت محمدیہ میں؟ وہ اعتدال یہ ہے کہ نہ ہم یہود کی طرح ہیں کہ علم ہو اور عمل نہ کریں, اور نہ ہم نصارہ کی طرح ہیں کہ عمل کریں بغیر علم کے, بلکہ ہم درمیانی امت ہیں, علم والی امت ہیں. ہماری تو پہلی وہی قرآ ہے, پڑھیے, ہم علم والی امت ہیں, پڑھنے پڑھانے والی امت ہیں اور عمل کرنے والی امت ہیں. جو کچھ پڑھتے پڑھاتے ہیں اس کے ذریعے عمل اپنی تربیت کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور اگر ہم یہ کام نہیں کر رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہود و نصارہ کے راستے پر ہیں. تو ہمیں ہر نماز کی ہر رکعت میں تو ہم کہتے ہیں اللہ ان کے راستے پر نہ چلانا, اور پھر کام پھر وہی کرتے ہیں, یہود و نصارہ کی نقالی کرتے ہیں, اور ہر نماز میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں اللہ یہود و نصارہ کے راستے پر نہ چلانا. تو یا آپ اپنی نمازوں میں مخلص نہیں ہیں, یا آپ یہاں مخلص نہیں ہیں. اللہ اکبر. آئندہ کبھی سورت الفاتحہ پڑھیں نماز کے اندر تو اس نیت سے پڑھا کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورت الفاتحہ اور سورت البقرہ کی آخری آیات, جو انہیں پڑھتا ہے یہ ایک ایک حرف کے بدلے میں اللہ اس کو وہ دے دیتا ہے. آپ اس جذبے اور اس دعا کے ساتھ پڑھیے تو صحیح, اللہ ہم سب کو توفیق عطا کرے. چلتے ہیں جی سورت البقرہ. سورت البقرہ اللہ اکبر مدنی سورت ہے, مطلب ہجرت کے بعد نازل ہوئی. اس کی آیات کی تعداد 286 ہے. سورت کا نام اس کی آیت 67 کی مناسبت سے رکھا گیا, جو آج انشاءاللہ ہم پڑھیں گے, گائے کا واقعہ ہے, اس کی مناسبت سے اس سورت کا نام رکھا گیا. قرآن مجید کی سب سے طویل سورت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کے بعد جو پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی, تو اس کے لیے ضرورت تھی کہ اس کو چلانے کے لیے واضح اصول و ضوابط ہوتے. اس سورت میں جہاں مسلمانوں کے مد مقابل دو گروہوں, کفار اور منافقین کا ذکر ہے, تو وہیں بنی اسرائیل یہود و نصارہ کی عادات اور اپنے انبیاء اور ان پر نازل شدہ احکام کے ساتھ ان کے رویے کا بھی تفصیلی تذکرہ ہے. اور یاد رکھیے گا, کل کے تعارفی سیشن میں بھی میں نے اس چیز کی طرف اشارہ کیا تھا کہ ہماری کتاب قرآن مجید میں سب سے تفصیلی ذکر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا, جن کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا گیا. وجہ یہ ہے بنی اسرائیل کی عادات, طور طریقے, آج گائے کا واقعہ جو ہم پڑھیں گے, البقرہ کا قصہ, اس کے بیان کرنے کا بھی, اتنا طویل بیان کرنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم امت محمدیہ کے افراد اپنے اندر ان عادات اور اخلاق کو نہ آنے دیں جو بنی اسرائیل کے اندر آئے, ورنہ وہ ہلاک ہوئے ان عادات کی وجہ سے, ان اخلاق اور ان مینرز کی وجہ سے, تو کہیں ہم بھی ہلاکت میں نہ پڑ جائیں. شروع کی 20 آیات کے اندر تین گروہوں کا تذکرہ ہے, متقین, کافرین اور منافقین. آیت نمبر 30 سے لے کر 39 تک آدم علیہ السلام کا واقعہ ہے. 40 کے بعد بنی اسرائیل کا تذکرہ شروع ہوگا جو کہ آیت نمبر 123 تک چلے گا. 40 سے لے کر 123 تک بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے, اور آج ہم انشاءاللہ یہ کور کریں گے. اور آیت نمبر 124 سے لے کر 141 تک ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے. آیت نمبر 243 سے لے کر 253 تک جالوت اور تالوت کے واقعات ہیں. سورت کے دیگر موضوعات کے اندر عبادات سے متعلق, لین دین, یعنی آپ کہہ لیجئے کہ اسلامی ریاست کو جن چیزوں کے سیکھنے کی ضرورت ہی نا, سورت البقرہ اس کا بہترین سلیبس اور نصاب ہے. اس کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ اس کا مرکزی مضمون یہ ہے کہ ہدایت کی نعمت اب امت محمدیہ کو مل چکی ہے, بنی اسرائیل سے امت محمدیہ کی طرف منتقل ہو چکی ہے. تو امت محمدیہ کو اس چیز کا پاس کرنا چاہیے کہ اب اللہ نے ہدایت بنی اسرائیل سے تم میں منتقل کر دی. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا,
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سورة البقرة کی فضیلت اور اہمیت پڑھتے ہیں انتہائی اختصار کے ساتھ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو دو پھول ہیں نا البقرہ اور آل عمران ان دونوں کی تلاوت کرو. ان دونوں کی کیا کرو؟ تلاوت. کیوں؟ کیونکہ یہ دونوں پھول کل قیامت کے دن آئیں گے. یہ دونوں صورتیں کا انہما غمامتان گویا کہ یہ بادل ہیں. عربی زبان میں غمامہ اس بادل کو کہتے ہیں جس میں بارش ہوتی ہے, جس کو دیکھ کر آپ خوش ہو جاتے ہیں. قیامت کے دن یہ ایسے بادل بن کر آئیں گی دو صورتیں, آپ پہچانیں گے وہ سورۃ البقرہ آ رہی ہے, سورۃ آل عمران آ رہی ہے. آ کر یہ دونوں صورتیں کیا کریں گی؟ اپنے پڑھنے والوں کے بارے میں بحث کریں گی اللہ سے, اے اللہ یہ دنیا میں ہمیں پڑھا کرتے تھے, اللہ ان کو بخش. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرؤوا سورۃ البقرہ, سورۃ البقرہ کو پڑھو. کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین فائدے بیان فرمائے. فرمایا فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَةٌ, اس سورت کو پکڑ لینا یہ برکت ہے. وَتَرْكَهَا حَسْرَةٌ, اس کو چھوڑ دینا یہ حسرت ہے. وَلَا تَسْتَطِيعُهَا الْبَطَلَةُ, باطل کی جمع بطلا, جو باطل قسم کے لوگ ہیں نا جادوگر وغیرہ حسد کرنے والے, وہ اس سورت کی استطاعت نہیں رکھتے. اگر آپ یہ سورت پڑھ رہے ہیں تو یاد رکھیے گا کوئی بھی دجل, کوئی بھی بطلان, باطل قسم کی چیز آپ پر اثر نہیں کر سکے گی. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ وہ اس سورت کی تاب نہیں لا سکتے جو باطل ہیں. دوسری حدیث حضرت ابو ہریرہ کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم مقابرہ, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. ان الشیطان ينفر من البيت الذي تقرا فيه سورة البقرہ, کیونکہ جس گھر میں سورة البقرہ پڑھی جاتی ہے نا شیطان اس سے دور بھاگتا ہے. تو جو گھروں میں سورة البقرہ پڑھتے ہیں یاد رکھیے گا شیطان اس گھر سے دور بھاگتا ہے. اور تیسری حدیث ہے حضرت انس کی, اور بڑی پیاری حدیث, یعنی اس سے آپ کو اہمیت پتہ چلے گی انشاءاللہ, جس کے ذریعے آپ آنے والے دنوں میں اور اچھی طریقے سے سورۃ البقرہ کو آج اور آنے والے دنوں میں سیکھیں گے. کیا حدیث ہے؟ کہ کان الرجل اذا قرا البقره وال عمران, کہ جب کوئی شخص سورۃ البقرہ اور آل عمران کو پڑھ لیتا نا جد فینا یعنی عظما, تو وہ ہمارے اندر عظیم سمجھا جاتا کہ ماشاءاللہ اس شخص کو سورۃ البقرہ اور آل عمران آتی ہیں. وفی روایت, اور ایک روایت ہے کہ یعد فینا عظیما, ہم میں اسے عظیم سمجھا جاتا کہ ماشاءاللہ اس کو سورۃ البقرہ اور آل عمران آتی ہیں. اور ایک حدیث کے اندر کیا الفاظ ہیں؟ وفی اخرى, اور ایک حدیث میں الفاظ ہے کہ عد فینا ذا شأن, ہمارے اندر اس کو شان والا, قدر و منزلت والا سمجھا جاتا جس کو سورۃ البقرہ اور آل عمران آتی ہوتی. تو دیکھیں اللہ کی توفیق سے ہم آج کا دن ہے, آنے والے دن ہے, ان کے اندر ہم نے سورۃ البقرہ پڑھنی ہے. تو اس نیت کے ساتھ پڑھیے گا کہ سورۃ البقرہ اور آل عمران جن کو آتی ہیں نا, ان کے معنی مفہوم, ان کے مضامین, ان کی تفسیر, ان کا فہم صحابہ اکرام میں وہ عظمت والا ہو جاتا. تو بتائیے آج اگر ہم گناہگاروں میں سے کوئی سورۃ البقرہ اور آل عمران کو سیکھے گا تو کیا وہ عظمت والا نہیں ہوگا؟ ضرور عظمت والا ہوگا. اللہ ہم سب کو توفیق عطا کرے. چلتے ہیں جی سورۃ البقرہ کی ابتدا کی طرف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم, حروف مقطعات. مقطع کہتے ہیں ٹکڑوں کو, یعنی جن کو الگ الگ کر کر پڑھا جائے. تو ان کو حروف مقطعات کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ انہیں الگ الگ کر کے پڑھا جاتا ہے. کہ آپ کیسے پڑھتے ہیں؟ الف لام میم مقطع, ٹکڑوں میں پڑھا, الگ الگ کر کے پڑھا, حروف مقطعات. عربی زبان ایسی کتاب تھی, آج آ بھی رہا ہے. پیج نمبر 4 پر انشاءاللہ ایک چیلنج ہے, قرآن جیسی ایک سورت لے کر آؤ. اس کو وہ نہیں مان سکے, اس چیلنج کو قبول نہیں کر سکے, قرآن جیسی ایک سورت نہیں لا سکے. لے آتے تو بات ختم ہو جاتی, انہیں اتنی جنگیں لڑائیاں وغیرہ نہ کرنی پڑتی. تو قرآن مجید کے اندر یہ جو الفاظ ہے نا, الف لام میم ہے, ہا میم ہے, الف لام را ہے, کاف ہا یا کاف ہا یا عین صاد ہے سورت مریم کی ابتدا میں,
तो ये जो हरूफ मुकतात है ना, ये एक आजीज कर देने वाले अल्फाज हैं, ऐसे अल्फाज हैं कि अरब इनकी हकीकत को नहीं पहुंच सके। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किसी हदीस के अंदर इन अल्फाज की तफसील के बारे में नहीं बताया। तो इस वजह से हम जब भी हरूफ मुकतात को पढ़ते हैं तो हमें क्या कहना चाहिए, वल्लाहु अलमु बि मुरादिहा, इन अल्फाज से क्या मुराद है वो अल्लाह ही जानता है, या वल्लाहु अलमु बि मुरादिही, अल्लाह की जो मुराद है वो अल्लाह ही ज्यादा जानता है। और इनका तर्जमा भी ऐसे ही होगा, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु, ज़ालिका का मतलब तो होता है वो, लेकिन तर्जमा आप करते हैं ये किताब, ला रईबा, कोई शक नहीं फी ही, इसमें। तो अरबी जुबान में जब आपने बात में अहमियत पैदा करनी होती है, जोर पैदा करना होता है, तो आप करीब की चीज के लिए दूर का वर्ड यूज करते हैं। किताब करीब है, आप दूर का वर्ड यूज कर रहे हैं हाजल किताब की बजाय जालिकल किताब, जिस तरह आप उर्दू में कहते हैं ये वही किताब है जिसमें कोई शक नहीं। हुदन हिदायत है, लिल मुत्तकीन मुत्तकीन के लिए। कुरान मजीद की खूबसूरत तरतीब देखिए ना, अभी आपने सूरतुल फातिहा में अल्लाह से क्या दुआ की थी कि अल्लाह हमें सिराते मुस्तकीम की हिदायत दे, तो अल्लाह ने बता दिया वो जो हिदायत तुम मांग रहे थे ना, ये है वो हिदायत, ये है वो किताब जिसमें कोई शक नहीं, ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। इसको शक की नीयत से ना पढ़ना, नाउज बिल्ला, इसको इस नीयत से ना पढ़ना कि कुरान के अंदर ये वाली जो चीज बयान हुई है आज की साइंस उसको रिजेक्ट कर रही है या साइंस उसके अगेंस्ट जा रही है। साइंस आज एक एक्सपीरियंस करती है, कल उसके अगेंस्ट, अपने ही एक्सपीरियंस के अगेंस्ट चली जाती है। ये इस किताब में कोई शक नहीं है, ये किताब हिदायत है, कोई तजर्बों की किताब नहीं है, यह साइंस की बुक नहीं है, यह हिदायत की किताब है। तो इसको हिदायत की नीयत से ही पढ़ना, मुत्तकीन के लिए ये हिदायत है। और आप जरा गौर करें ना कि जो कोई भी किताब होता है उसके इब्तिदा में होता है कि अगर इस किताब में कोई ऐसी मिस्टेक हुई तो प्लीज आप जो पब्लिशर हैं उन्हें या जो राइटर हैं उन्हें बता दीजिएगा, मुसन्निफ तक पहुंचा दीजिएगा। लेकिन ये कुरान मजीद है, ये ऐसा मोजिजा है जिसकी पहली बिल्कुल पहले पेज पर ही जो आयते करीमा है वो है ज़ालिकल किताबु ला रईबा फी। कोई गलती तो दूर की बात है, शको शुबे की भी गुंजाइश नहीं है इसमें। हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हिदायत है। तो अब जरूरी था कि हमें यह पता चले कि वो मुत्तकीन कौन है जिनके लिए हिदायत है। तो अल्लाह ने मुत्तकीन की सिफात बयान की जिनके लिए यह किताब हिदायत है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनकी सिफात क्या बयान की, सबसे पहली सिफत है, पहले हम तर्जमा पढ़ लेते हैं, साथ साथ शुमार कीजिए, अल्लज़ीन युमिनून बिल गैब, वो लोग जो गैब पर ईमान रख लाते हैं, व युकीमून अस्सलात, और नमाज को कायम करते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम, और उसमें से जो हमने उन्हें रिस्क दिया, युन्फिकून खर्च करते हैं, वल्लज़ीन युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका, और वो लोग जो ईमान लाते हैं उस पर जो उतारा गया आपकी तरफ, वमा उन्ज़िला, और जो उतारा गया मिन कबलिका आपसे पहले। चार सिफात होगी, पांचवी वह बिल आखिरती हूं यूकिनून, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। तो ये पांच सिफात है मुत्तकीन की, गैब पर ईमान लाते हैं। हमने जन्नत जहन्नम को नहीं देखा, हमने फरिश्तों को नहीं देखा, गैबी अमूर है, लेकिन हम ईमान लाते हैं क्योंकि हमें हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, अल्लाह ने कुरान मजीद में बता दिया, हमारा ईमान है फरिश्तों पर, जन्नत पर, जहन्नम पर, उसकी एक एक नेमत पर, कब्र के अजाब पर, नहीं देखा लेकिन गैब है, हम ईमान लाते हैं क्योंकि मुत्तकीन की पहली सिफत यह है कि वो गैब पर ईमान लाते हैं, ईमान लाते हैं, सवाल नहीं करते। और नमाज को कायम करते हैं, युसल्लूना नहीं आया, नमाज को पढ़ते नहीं, कायम करते हैं। कायम करने और पढ़ने में यह फर्क होता है। मैं अगर आप मिसाल से आपको समझाना चाहूं ना, तो जो मैं हूं और आज आप कल नमाजें पढ़ते हैं ना, ये है नमाजें पढ़ना, समझ नहीं आ रही, ध्यान कहीं और है, कभी जमात कभी अकेले में जैसे दिल चाहा। लेकिन कायम करना ये है कि नमाज को खुशु खुदू के साथ, उसके अरकान वाजिबात मुस्तहबात के साथ जमात के अंदर कायम किया जाए, यह नमाज को कायम करना। याद रखिएगा कुरान मजीद में किसी जगह नमाज को पढ़ने का हुक्म नहीं है,
कायम करने का हुक्म है, मतलब जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई वैसे कायम करो, और जो हमने दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। मतलब देखिए, खर्च करने का जिक्र बाद में है, युनफिकून बाद में है, पहले ये है हमने उन्हें रिस्क दिया, वमिम्मा रज़क़नाहुम। तो इसके अंदर एक कमाल दर्जे की हिकमत है कि इससे मुराद फर्जी ज़कात भी है और नफली सदकात भी है, मतलब जो कुछ तुम खर्च कर रहे हो तुम कोई एहसान नहीं कर रहे, हमने तुम्हें दिया तुम उसमें से खर्च कर रहे हो। मतलब ये माल याद रखिएगा, शरीयत इस्लामिया में जो माल का, वेल्थ का जो कंसेप्ट है ना, वो ये है कि माल हमारे पास अल्लाह की अमानत है। इसीलिए तो देखिए कयामत के दिन माल के बारे में दो सवाल होंगे, मिन अइना इक्तसबतहू, कहां से इसको कमाया और कहां खर्च किया। अमानत है ना, तो अमानत के बारे में ये सवाल तो बनता है, कहां से कमाया कहां खर्च किया, हलाल कमाया या नहीं, हलाल कामों में खर्च किया या नहीं। वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैक, कुरान मजीद पर ईमान लाते हैं जो आपकी तरफ उतारा गया, और जो आपसे पहले जितनी आसमानी किताबें उतारी गईं, जो हमारे इल्म में है जो हमारे इल्म में नहीं है, ए अल्लाह जितने रसूल आए, कुछ रसूलों का तज़किरा, कुछ अंबिया का तज़किरा कुरान मजीद में है, अक्सर का तज़किरा कुरान मजीद में नहीं है, ए अल्लाह उनमें से अक्सर की तरफ तूने वही भी उतारी, तूने कुरान मजीद भी उतारा, तो कुरान मजीद तूने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उतारा, उनकी तरफ तूने कोई ना कोई आसमानी किताब उतारी, ए अल्लाह हम उन तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं, यूकिनून यकीन रखते हैं। क्या यकीन रखते हैं? कि मरने के बाद एक दिन आएगा जिस दिन हमें उठाया जाएगा, अल्लाह की तरफ चलाया जाएगा, यौमुल हशर है, योमुल कयामा है, हशर है, योमुल जमा है, अल्लाह के सामने जमा किया जाएगा, योमुल हिसाब है, हिसाब किताब लिया जाएगा, योमुद्दीन है, बदले का दिन है, बदला दिया जाएगा, अच्छे को अच्छा बुरे को बुरा। कयामत के इन तमाम मराहिल इसमें आ जाते हैं, वो आखिरत पर यकीन रखते हैं। समझ आ गई ना आपको? चलिए जी, चलते हैं सफा नंबर दो की तरफ। अच्छा, यहां पर एक चीज है, देखिए मुत्तकीन की जो सिफात है ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितनी आयात में बयान की, आप जरा गौर कीजिए, सिर्फ तीन आयात में, मतलब दो आयात में सिफात है और तीसरी आयात में उनका बदला है। मुत्तकीन के बारे में तीन आयात हैं, कुफार के बारे में दो आयात हैं, मुनाफिकीन के बारे में 13 आयात हैं। समझ आई? मुत्तकीन के बारे में 3 आयात, कुफार के बारे में 2 आयात, मुनाफिकीन के बारे में 13 आयात हैं कुरान मजीद सूरतुल बकरा की इब्तिदा में, क्योंकि ये इंतहाई खतरनाक लोग हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए लेकिन दर हकीकत वो दिलों से ईमान नहीं लाए हुए। तो देखें आप, जिनके अंदर ये 5 सिफात पाई जा रही है ना, पहली खुशखबरी तो आपने पढ़ ली कि ये कुरान उनके लिए हिदायत है, ये कुरान उनके लिए हिदायत है। अच्छा, और क्या खुशखबरी है? अल्लाह ने बताया उलाइका, जालिका की जमा है, यही वो लोग हैं, आला हुदम मिन रब्बिहिम, जो अपने रब की हिदायत पर हैं दुनिया के। अच्छा, ये कुरान मजीद में याद रखिएगा, कुरान का ये उसलूब है कि जहां बदले का जिक्र आता है ना, तो दुनिया का बदला भी होता है और आखिरत का बदला भी होता है। तो ये दुनिया का बदला है कि वो अपने रब की हिदायत पर है, तो अल्लाह आखिरत में क्या है, वह उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और आखिरत के अंदर ये फला पाने वाले हैं, आखिरत में फला पाने वाले और दुनिया में अपने रब की हिदायत पर है। मुत्तकीन का तज़किरा तमाम हुआ, अब चलते हैं कुफार के तज़किरे की तरफ, 2 आयात हैं, और याद रखिएगा इन कुफार से मुराद वो कुफार हैं जिनके दिलों पर मोहर लग चुकी है यकीनी तौर पर कि ये ईमान नहीं लाएंगे, मतलब कुफर की इस हद तक जा चुके हैं कि अब उनसे ईमान की तवक्को नहीं है, जैसा कि अबू जहल है, अबू लहब है, ये तमाम कुफार इससे मुराद है, या फिर मदीना के ऐसे सख्त दिल यहूदी। मदीना के अंदर यहूद के 3 कबाइल आबाद थे, कसरत खैबर के यहूदी हैं, अच्छी तरह से पता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल हैं, लेकिन कितने यहूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए? रिवायात के मुताबिक 10, सिर्फ 10 यहूद का तज़किरा मिलता है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए। अल्लाहु अकबर। तो आज अगर वो हम मुसलमानों के साथ या हमारे भाई बहनों के साथ
बुरा सलूक कर रहे हैं, उनको उनको नीस्तो नाबूद कर दिए। उन्होंने मुसलमानों की आबादियों को गजा के अंदर यानी बुनियादों से उखेड़ कर रख दिया है। तो इनसे ऐसे ही तवक्को की जा सकती है जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत के नाम पर, ज़ियाफ़त के नाम पर खाने में जहर दे सकते हैं, उनसे कैसी तवक्को की जा सकती है। तो अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, सवा उन अलैहिम, बराबर है उन पर। क्या बराबर है उन पर? अअंज़रतहुम, कि आप उन्हें डराएं, अम लम तुंज़िरहुम, या आप उन्हें ना डराएं, उनके लिए बराबर है। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उन्हें दावत और तबलीग करें या ना करें, उनके लिए बराबर है। क्यों? ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। और जैसा कि मैंने कहा, ये तमाम दुनिया के कुफार के लिए नहीं है, ये वो कुफार के लिए है जिनकी गुमराही यकीनी हो चुकी थी। बाकी कुफार को दावत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जारी रखी। कसीर तादाद में मक्का के लोगों में से लोग ईमान कबूल कर लिया, उन्होंने कुछ ने फतह मक्का के मौके पर कर लिया। खत्म अल्लाहू, ये जो इतने सख्त दिल के कुफार है ना, जिनकी जिनकी गुमराही यकीनी हो चुकी है, खत्म अल्लाहू अला कुलूबिहिम, मोहर लगा दी अल्लाह ने इनके दिलों पर, वा अला समाइहिम, और उनकी समाअतों पर, वा अला अबसारिहिम, और उनकी बसारतों पर, गिशावा, पर्दा है, दिलों पर मोहर है और समाअतों पर मोहर है और उनकी आंखों पे पर्दा है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए अज़ाबे अज़ीम है, बड़ा अज़ाब अल्लाह ने उनके लिए तैयार कर रखा है। तो दिलों पर मोहर, आंखों पर मोहर, और दिलों पर मोहर, समातों पर मोहर, और आंखों पर गीशा व पर्दा, यानी ये बड़े शदीद तरीन अज़ाब हैं कि अल्लाह की तरफ से हिदायत बिल्कुल सामने है लेकिन हिदायत बिल्कुल सामने है लेकिन नहीं कबूल कर पा रहे। देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए बड़ी प्यारी दुआ मांगा करते थे। आप भी इस दुआ को अपना मामूल बना लीजिए, सुबह शाम के जिक्र-ओ-अज़कार में ये दुआ पढ़ा करें। खासकर जब कई लोग आजकल ये दावा करते हैं कि जी हमें पता नहीं चल रहा कि कौन सही है कौन नहीं है, तो अल्लाह से दुआ कीजिए और तगो दो कीजिए, किताबो सुन्नत की रोशनी में अल्लाह से ये दुआ कीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा अरिनल हक हकन, ए अल्लाह जो हक है हमें वो हक दिखा, ना सिर्फ दिखा बल्कि वर्जुकन तिबा, उसकी इतिबा करने की तौफीक भी दे। वा अरिनल बातिल बातिलन, और ए अल्लाह जो बातिल है हमें वो बातिल दिखा, वर्जुकन इज्तिनाबा, और ए अल्लाह उससे बचने की तौफीक दे। ए अल्लाह जो हक है वो दिखा, उसकी इतिबा की तौफीक दे, जो बातिल है वो दिखा, उससे बचने की तौफीक दे, इज्तिनाब की तौफीक दे। हमें भी ये दुआ मांगनी चाहिए। आयत नंबर 8 से तज़किरा शुरू हो रहा है मुनाफिकीन का। वो मिनन नासी, मिन का मतलब है यहां बाज के माना में, लोगों में से बाज, मैं यकूलू, जो कहते हैं आमन्ना बिल्लाही, हम अल्लाह पर ईमान लाए, वह बिल योमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर ईमान लाए, वह मा हुम बी मुमिनीन, और नहीं है वो ईमान वाले। लोगों में से बाज हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर आखिर के दिन पर ईमान लाए, हालांकि वो ईमान वाले हैं नहीं, वो मोमिन है नहीं। क्या मतलब? मतलब वो सिर्फ जुबानों से कह रहे हैं, उनका ईमान सिर्फ उनकी जुबान तक है, दिल से वो ईमान नहीं लाए। वह मा हुम बी मुमिनीन, युखादिउन अल्लाह, धोखा देते हैं अल्लाह को, वल्लदीन आमनू, और उन लोगों को जो ईमान लाए, अल्लाह को और ईमान वालों को धोखा देते हैं। कैसे धोखा देते हैं? मतलब ये कहते हैं कि हम ईमान लाए, हालांकि वो ईमान लाए कोई नहीं। वमा यख्दाउना, और नहीं वो धोखा देते, इल्ला अनफुसहुम, मगर अपने आप को, अपने आप को धोखा दे रहे हैं। वमा यशऊरून, और नहीं वो शऊर रखते, अकल ही नहीं रखते, यानी अगर उनमें शऊर होता तो इस तरह की लायानी काम ना करते। क्या उन्हें नहीं पता कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके दिलों के हाल भी जानता है? तो अल्लाह ने बताया वो जो ये कर रहे हैं ना, ये क्यों कर रहे हैं? फी कुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों में बीमारी है, उनके दिलों में बीमारी है। आप देखें,
उनकी सजा क्या है, जैसे मुत्तकीन के बदले आए थे ना, उनकी जजा आई थी कि दुनिया में हिदायत पर हैं और आखिरत में फला पाने वाले हैं, तो मुनाफिकीन की सजा क्या है, इनके दिलों में बीमारी है, फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह ने उनकी बीमारी में इजाफा कर दिया, ज्यादती कर दी, ज़ादहुमुल्लाह, अल्लाह ने उन्हें ज्यादा कर दिया मरदा, इस मर्ज में, बीमारी में। ये जो निफाक की बीमारी है ना, उन्हें इस बीमारी में, अल्लाह ने उनकी इस बीमारी में इजाफा कर दिया, गुमराह पर गुमराह होते चले जा रहे हैं। वलहुम अज़ाबुन अलीम, ये है आखिरत की सजा, दुनिया की सजा ये है कि उनकी इस बीमारी में इजाफा है, आखिरत की सजा ये है कि उनके लिए दर्दनाक अजाब है। क्यों है दर्दनाक अजाब? अक्सर जहां पर सजा बयान होगी ना और बीमा आएगा, तो याद रखिएगा यहां ये बा बदले के माना में होगा, सबब बयान करने के लिए, बीमा बस सबब इसके, कानू यकदिबून, मा कानू यकदिबून, जो वो झूठ बोला करते थे, फेल मुजारे से पहले जब कान चैप्टर आता है तो ये पास कंटिन्यूस बन जाता है, माजी इस्तिमरारी, जो ये झूठ बोला करते थे दुनिया में, इसके सबब इनके लिए आखिरत में दर्दनाक अजाब है। अरबी जुबान में अलम उनका मतलब है ना दर्द, और अलीम का मतलब दर्दनाक। वह इदा कीला लहुम, और जब उनसे कहा जाता है ला तुफसिदु फिल अर्ज़, जमीन में फसाद ना करो, कालू कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो इसलाह करने वाले हैं, हम तो नहीं फसाद कर रहे हैं, हम तो इसलाह करने वाले हैं। तो मुनाफिक कभी भी अपने आप को मुनाफिक नहीं कहते थे या फसादी नहीं कहते थे, हालांकि अल्लाह ने बता दिया अला, जान लो, ये इल्ला नहीं है, इल्ला का मतलब होता है मगर, या मगर के माना में मतलब इस्तिस्ना के लिए आते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, यहां हमजा के ऊपर जबर है अला, इसका मतलब क्या होता है जी, अला का मतलब है खबरदार, जान लो, मुतनब्बे हो जाओ, क्या इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, दो मरतबा हुम आया ताकीद के लिए, इन्नहुम हुमुल मुफसिदून, बेशक यही है फसादी, कह तो रही है ना कि हम इसलाह करने वाले हैं लेकिन नहीं, ये असल में फसादी है, वला किल्ला यशऊरून, लेकिन ये शऊर नहीं रखते, असल फसादी तो ये हैं, क्योंकि दिलों में ईमान नहीं दाखिल हुआ, जुबानों से कह रहे हैं हम ईमान लाए हैं, तो मतलब ये कि ये मुसलमानों की पीठ में छुरा घोंपने वाले हैं, ये असल में फसादी हैं। वइदा क़ील लहुम, और जब उनसे कहा जाता है आमीनू, ईमान लाओ, कमा आमन नासू, जैसे लोग ईमान लाए, कालू कहते हैं अनुमीनू, क्या हम ईमान लाए, कमा आमन सुफहा, जैसे बेवकूफ लोग ईमान लाए हैं, नाउज़ बिल्ला, वो सहाबा किराम को ये कहते थे कि देखो इन्हें कोई गरज नहीं है दुनियावी मालो दौलत से, अपनी जानें अपने हाथों पर लेकर अल्लाह की राह में निकल पड़ते हैं, इन्हें कोई ख्याल ही नहीं है अपने बच्चों का, अपनी दुनिया का, अपने कारोबारों का, तो ये बड़े बेवकूफ लोग हैं, नाउज़ बिल्ला, तो कहते कि आमीन की तरह कहीं मान लाए तुम ये चाहते हो, अल्लाह ने बताया असल में ये कह तो रही है ना कि सहाबा किराम बेवकूफ हैं, सफ़ीह उनकी जमा सुफहा, अला वही, जान लो, खबरदार, मुतनब्बे हो जाओ, इन्नहुम हुमुस्सफहा, बेशक यही है बेवकूफ, वला किल्ला यालमून, लेकिन इल्म नहीं रखते। एक इंसान होता है ना, उसको पता होता है कि मैं बेवकूफी पर हूं, मेरी ये बात दुरुस्त नहीं है, उससे बड़ा खताकार वो होता है जो बेवकूफी पर है और उसे पता भी नहीं कि वो बेवकूफी पर है, ऐसा बंदा फिर अपनी बात से टलता भी नहीं, तो मुनाफिकीन मानते भी नहीं थे कि हम बेवकूफी पर हैं या हम गलती पर हैं या हम फसाद के रास्ते पर हैं। वाइदा लकुल लदीना आमनू, जब वो मिलते ईमान वालों से, कालू कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए, वाइदा खलाउ इला शयातीन, जब अपने शयातीन की तरफ जाते, कालू कहते हैं इन्ना माकुम, बेशक हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहजियून, हम तो बस मजाक कर रहे थे, हम तो ये मजाक कर रहे थे, हम जो मुसलमानों से कह रहे थे ना कि हम ईमान लाए, हम तो मजाक कर रहे थे, हम तो ईमान नहीं लाए, अल्लाहु यस्तहजियु बिहिम, अल्लाह उनके साथ इस्तेजा कर रहे, असल में वो मुसलमानों का मजाक नहीं उड़ा रहे, असल में ये अल्लाह उनके साथ इस्तेजा कर रहे, वह यमुद्दुहुम फी तुगयानिहिम, और अल्लाह उनको डील दे रहा है उनकी गुमराही में, यामहून, अंधे भटक रहे हैं, आमीहा या महू होता है वो, मतलब आमीहा या महू कोई नाबीना शख्स हो और वो रास्ता भूल जाए तो उसकी क्या कैफियत होगी, है जी, या इसकी आसान सी मिसाल है कि कभी
कमरे की लाइट्स ऑफ हो, बिल्कुल अंधेरा हो और आप दाएं बाएं देख रहे हैं, दरवाजा किधर है, खिड़की किधर है, आपकी चीजें कहाँ पड़ी हुई है, अंधे बिल्कुल पता ही नहीं चलता। तो इनकी मुनाफिकीन की मिसाल ऐसे है कि ये अपनी गुमराही में है और अंधे भटक रहे हैं, कभी इधर भागते हैं, कभी यहूद की तरफ, कभी अपने बड़ों की तरफ, कभी इस तरफ उस तरफ, अंधों की तरह भटक रहे हैं दाएं बाएं। तो याद रखिएगा, जब भी गुमराहकुन लोगों का तज़किरा सुने कुरान मजीद में, तो अल्लाह की पनाह मांगा करें, अलअयाज़ु बिल्ला, हम अल्लाह की पनाह में आते हैं कि हमारे अंदर कोई ऐसी सिफत आए। इसीलिए देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से पनाह मांगा करती, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनन निफाकी व शिकाकी व सूइल अखलाक, अल्लाह मैं निफाक से तेरी पनाह में आता हूँ, शिकाक से, बुरे अखलाक से। हमें भी अल्लाह की ये पनाह मांगनी चाहिए निफाक से। निफाक क्या है? कि जुबान से हम कहें मुसलमान और इस्लाम ईमान हमारे दिल में दाखिल ना हो। अल्लाह ने फरमाया उलाइकल्लज़ीना, यही वो लोग हैं जिन्होंने, सफर नंबर 3 शुरू हो गया जी हमारे पहले पारे का, इश्तरावुद्दलालता, खरीद लिया गुमराही को। यही वो लोग हैं जिन्होंने खरीद लिया गुमराही को, बिलहुदा हिदायत के बदले, बा या बदले के माना में है, इन्होंने हिदायत के बदले में गुमराही को खरीद लिया है। चाहिए ही तो ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना आते तो ये हिदायत पाते, हिदायत के बदले में गुमराही का सौदा कर लिया इन्होंने। तो क्या ये नफे का सौदा है? फरमाया फमा रबिहत तिजारतुहुम, उनकी तिजारत ने उन्हें फायदा नहीं दिया, ये बड़े नुकसान का सौदा कर बैठे हैं। वह मा कानू मोहतदीन, और ना थे वो हिदायत याफ्ता, ना तो हिदायत पर है और ना ही उनके इस सौदे ने उन्हें कोई फायदा दिया, क्योंकि ये खसारे का नुकसान का सौदा है। अब अल्लाह ने दो मिसालें बयान की, मसल हम उनकी मिसाल है का मसल इस्तौकदा नारा, उसकी मिसाल की तरह जिसने आग को जलाया, इस्तौकदा जलाया नारा आग को, फलम्मा पस जब अदाअत रोशन कर दिया, मा जो हौला उसके इर्द गिर्द है, उस आग ने इर्द गिर्द को रोशन कर दिया, मतलब उसने लकड़ियां जलाई बड़ी मेहनत के साथ, आग जली तो हर तरफ रोशनी हो गई, अब अच्छे दिन आए कि चले हर तरफ रोशनी हो गई है, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह उनकी आंखों की रोशनी को ले गया। ज़हबा का मतलब होता है जाना, लेकिन अगर ज़हबा चैप्टर के बाद आ जाए बा, तो इसका मतलब होता है ले जाना, अल्लाह ले गया उनकी रोशनी को। वह तारा कहूं, और छोड़ दिया उन्हें फी जुलुमातिन, अंधेरों में, ला युबसिरून, नहीं वो देखते, अंधेरों में उन्हें छोड़ दिया, वो देखने की इस्तेताद भी नहीं रखते। सुम्मुन, स्वाद से सीन को याद रखिए, सुन नहीं सकते मतलब बहरे हैं। बुकमुन, बा से बोल को याद रखिए, बुकमुन बोल नहीं सकते। उमियुन, अरबी में आइनुन आंख को कहते हैं, आइनुन, आइनुन से उमियुन को याद रखिए, अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं। फहुम ला यरजून, ये नहीं लौटेंगे। अच्छा, मुनाफिकीन में दो तरह के थे, एक जो शदीद निफाक वाले थे, यहूद के दस्तो राज थे, उनके बारे में अल्लाह ने कन्फर्म कर दिया कि ये नहीं लौटेंगे, ये बहरे गूंगे अंधे, ये नहीं लौटेंगे। दूसरी किस्म है जिनके लौटने की उम्मीद बाकी है, और उसके लिए दूसरी मिसाल है, बारिश की मिसाल। पहली मिसाल आग की थी उन मुनाफिकीन के लिए जो नहीं लौटेंगे, इतने आगे बढ़ चुके हैं अपने निफाक में। दूसरी मिसाल है उन मुनाफिकीन के लिए जिनकी लौटने की उम्मीद बाकी है, औ का सय्यिबिन, या बारिश की तरह, सय्यिब बारिश, आप दुआ करते हैं ना, अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफिया, औ का सय्यिबिन मिन असमा, या बारिश आसमान से, फीही जुलुमातुन, जुलमतुन की जमा जुलमात, उसमें अंधेरे हैं, वह रअदुन और गर्ज है, वह बरकुन और चमक है, अंधेरे हैं और गर्ज है और चमक है, यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम, वो डालते हैं अपनी उंगलियों को अपने कानों में, यजअलूना डालते हैं असाबिअहुम अपनी उंगलियों को, फी आज़ानिहिम अपने कानों में, क्यों डालते हैं, क्यों अपनी उंगलियों को कानों में डाल लेते हैं, मिनस सवाइक, सवाइक कहते हैं गिरने वाली बिजली, साइका की जमा। तो बिजली की तीन किस्में आ गई आयते करीमा में, आयत नंबर 19 में, रअदुन, बरकुन और सवाइक, साइका की जमा, साइका।
रात का मतलब होता है जो आवाज होती है ना, गर्ज, बर्क, चमक को कहते हैं। ऐसे दिखाई देता है कि आसमान के अंदर से कुछ चमक रहा है, उसको बर्क कहते हैं अरबी में। और साई का उस बिजली को कहते हैं जो आसमानी बिजली जमीन पर गिरती है। तो बिजली की तीनों किस्में आ गई इस मिसाल में। वो सवाई गिरने वाली बिजली के डर से अपनी उंगलियां अपने कानों में डाल लेते हैं। हज़र अल मौत, मौत के डर से, मौत के कहीं हम मर ना जाएं, इससे मुराद है कि जब मुसलमानों पर कोई शदीद किस्म की कोई मुसीबत आती है, गजवा उहुद आ जाते हैं, मुसलमानों का कोई नुकसान हो जाता है या कुफार के सामने खड़ा होना, तो ये उसके डर से, मतलब वो इनके लिए सवाइक होती है। और ये अपनी जानों को बचाने के लिए जिस तरह कोई बिजली से डर कर अपनी उंगलियां कानों में डालते हैं ना, तो ये भी ऐसे ही करते हैं, दाएं बाएं हो जाते हैं, खिसक जाते हैं, जैसे वो ओहद के मैदान से 300 वापिस पलट आए थे। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह काफिरों को घेरे हुए है। ये मत समझे कि अल्लाह के इहाता मतलब अल्लाह के कब्जा कुदरत से बाहर है, अल्लाह तो इनको घेरे हुए है। यकादुल बर्कु, करीब है कि बिजली, बर्क चमकीली बिजली, यख्तफू अबसार हम, उनकी आंखों को उचक ले, मतलब वो ये बिजली जब चमकती है ना, तो कभी आप इसकी तरफ देखें ना, तो आपकी आंखें एकदम से बंद हो जाती हैं, चुंधिया जाती हैं आंखें। करीब है कि बिजली उचक ले उनकी आंखों को, कुव्वत बसारत को, कुल्लमा अदा अलहुम मशौफी, जब कभी उनके लिए रोशनी होती है, मशौफी, तो उसमें चल पड़ते हैं। रोशनी से मुराद इस्लाम और अहले इस्लाम को हासिल होने वाली नेमते हैं। जब अहले इस्लाम को कोई नेमत वगैरह मिलती है ना, तो ये मुसलमानों के पीछे पीछे चल पड़ते हैं, ओ जी हम भी तो मुसलमान हैं। वाइदा अज़लम अलैहिम, और जब उन पर अंधेरा आता है, कामू, तो खड़े हो जाते हैं। मुसलमानों पर कोई मुसीबत आती है तो ये मुनाफिकीन कामू खड़े हो जाते हैं, चलते नहीं है, फिर देखते हैं अब आगे क्या करना है, चलना है, इधर जाना है या किस डायरेक्शन में जाना है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने फरमाया, देखिए पिछलों के बारे में अल्लाह ने फरमाया था, सुम्मुन बुकमुन उमियुन फहुम ला यरजीउन, इनके बारे में फरमाया, वलौ शा अल्लाहु, और अगर अल्लाह चाहता, लज़हब बिसमाइहिम व अबसारिहिम, तो अल्लाह ले जाता इनकी समाअतों को और इनकी बसारतों को। इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। यहां तक आयत नंबर 20 तक, आयत नंबर 8 से लेकर आयत नंबर 20 तक 13 आयात में मुनाफिकीन का तज़किरा था। अब तीन ग्रोहों का तज़किरा गुजर चुका, पहले हिदायत थी, फिर बताया कि हिदायत को लेने वाले मुत्तकीन हैं, इनकार करने वाले कुफार हैं, दिलों से इनकार करने वाले, जुबान से इकरार करने वाले मुनाफिकीन हैं। और फिर बताया, फिर कुरान मजीद ने अपनी दावत रखी। दावत क्या है? या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम, ए लोगो इबादत करो अपने रब की, अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डर जाओ, तुम तकवा इख्तियार करो, परहेजगार बन जाओ। तकवा होता है कि इंसान अपने और गुनाहों के दरमियान एक नूर का पर्दा लटका ले, एक ऐसा नूर जो अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदा मोमिन के दिल में पैदा फरमाते हैं, जो उसके और उसके गुनाहों के दरमियान आकर हाइल हो जाता है, उसको कहते हैं तकवा। तो अल्लाह ने तुम्हें और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया ताकि तुम तकवा इख्तियार करो, परहेजगार बन जाओ। तकवे का एक तर्जमा, हमारी जो पुरानी कुरान मजीद की ट्रांसलेशन है ना, उनके अंदर तकवे का तर्जमा डर नहीं किया गया, बल्कि क्या किया गया, परहेजगारी। मतलब तकवा कुछ चीजों से परहेज करने का, बचने का नाम होता है, ये है तकवा। और आगे रमजान भी हमें असल में तकवा सिखाने के लिए आ रहा है कि हम अपने खाने पीने को छोड़ सकते हैं, तो क्या हम अल्लाह के लिए गुनाहों को नहीं छोड़ सकते? अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ध फिराशा, वो अल्लाह, फिर अल्लाह की कुदरत देखिए जी, वो अल्लाह जिसने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को, फिराशा फर्श, बिछोना, वस्समा बिनाअ, और आसमान को छत। अल्लाह और क्या कुदरत की निशानियां हैं? अल्लाह ने बताया, वह अनजल अमीन ईमान, और नाजिल किया आसमान से पानी, फअखरज बिही, तो निकाला उसे, मिनत समराती, फलों में से, रिस्क अल्लकुम, तुम्हारे लिए रिस्क, तुम्हें फलों का रिस्क दिया, फला तजअलू लिल्लाही अंदादा, तुम ना बनाओ अल्लाह के शुरका, निद उनकी जमा है अंदाद,
अल्लाह के शुरका ना बनाओ। अल्लाह ने तुम पर इतने इनामात किए, अपनी जमीन को देखो, आसमान को देखो, बारिश को देखो, फिर भी तुम अल्लाह के साथ शिर्क करते हो। वह अन तुम तालमून, और तुम जानते हो, तुम इल्म रखते हो। अगर कुरान की दावत को नहीं मानते, या यूहन्नास उबुदू रब्बकुम, अपने रब की इबादत करो ये लोगो, तो फिर कुरान का चैलेंज है, वह इन कुन तुम फी राय बिन, और अगर तुम हो शक में, मिम्मा उससे जो नज़लना हमने नाजिल किया, अला अब्दिना अपने बंदे पर, और अगर तुम शक में हो उससे जो हमने अपने बंदे पर उतारा, फतू बिसूरत मिन मिस्लिही, तो लाओ तुम इसकी मानिंद एक सूरत, इस कुरान की जैसी एक सूरत लेकर आओ। वदउ शुहदाअकुम, और बुलाओ तुम अपने मददगारों को, मिन दूनिल्लाह, जो अल्लाह के अलावा है, अल्लाह के अलावा जिन जिन की तुम इबादत करते हो, तुम्हें हेल्प कर सकते हैं कुरान जैसी एक सूरत लाने के लिए, तो फिर उन्हें भी बुला लो। इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, अगर तुम सच्चे हो तो फिर कुरान जैसी एक सूरत लेकर आओ। सफर नंबर 4 की तरफ चलते हैं। वह इल्लम तफालू, और अगर ना तुम करो, वलन तफालू, और हरगिज नहीं कर सकोगे। अल्लाह अकबर, इन अल्फाज की कुव्वत देखिए। चैलेंज हो तो ऐसा हो, अल्लाह ने चैलेंज भी दिया और साथ बता भी दिया कि अगर ना कर सको और हरगिज नहीं कर सकोगे। फतकुन्नारल्लती वकूदुहन्नास वल्हिजारा, तो डरो उस आग से जो के वकूदुहा, उस आग का ईंधन है, अन्नासु लोग, वल्हिजारा और पत्थर, लोग और पत्थर उस आग के अंदर जलेंगे, उसका ईंधन होंगे। हिजारा से मुराद, जिस तरह की रिवायात के अंदर आता है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास और दीगर जो मुफस्सिरीन है वो तफसीर फरमाते हैं कि हिजारा से मुराद मुशरिकीन के बुत हैं, उन्हें भी मुशरिकीन के साथ आग में फेंका जाएगा। क्यों फेंका जाएगा? ताकि इनको पता चले कि ये हैं जिनकी हम इबादत किया करते थे दुनिया में। उइद्दत लिल काफिरीन, तैयार किया गया है उसको काफिरों के लिए, वो आग जिसको कुफार के लिए तैयार किया गया है। वबशिरिल लदीना आमन, और खुशखबरी दीजिए ईमान वालों को। अच्छा, ये जो आयत नंबर 24 है ना, ये है वईद, डरावा, वार्निंग, और आयत नंबर 25 है बशारत, खुशखबरी। कुरान मजीद का असलूब ये है कि डरावे के साथ खुशखबरी भी है, तरगीब और तरहीब, ये दोनों चीजें हैं। समझ आ गई ना? तो ये हमारी शरीयत है, याद रखिएगा। सिर्फ आप डराइए ना, साथ खुशखबरी भी दीजिए, और सिर्फ खुशखबरियां ना दीजिए, साथ अल्लाह के अजाब का भी बताइए। ये दोनों चीजें साथ साथ हैं, क्योंकि कुरान मजीद में भी अल्लाह ने इन दोनों को साथ साथ बयान किया। तो क्या खुशखबरी है? वबशिरिल्लज़ीना आमनू, खुशखबरी दीजिए ईमान वालों को, वो लोग जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, और उन्होंने नेक अमाल किए। क्या खुशखबरी है? अन्न लहुम जन्नत, इनके उनके लिए बागात हैं, तजरी मिन तहती अल अनहार, जिनके नीचे से नहरें जारी हैं, नहरें चल रही हैं उनके नीचे से, ऐसे बागात हैं, ऐसे बागात हैं, ऐसे गार्डन गार्डन हैं जिनके नीचे से नहरें चल रही हैं पानी की। तो कभी आप दुनिया के किसी ऐसे बाग में जाएं जिसमें पानी के चश्मे फूट रहे हो, तो कितना आपकी तबीयत खुश हो जाती है। और जन्नत मा ला आइन उन रात, ऐसी ऐसी नेमतें जो कभी किसी ने देखी नहीं, कभी किसी ने सुना नहीं। खुशखबरी दीजिए ईमान वालों को, वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, कि उनके लिए बागात हैं, उनके नीचे से नहरें बह रही हैं। कुल्लमा रुज़िकू मिन्हा, जब कभी वो रिस्क दिए जाएंगे, मिन्हा उनमें से, यानी उन बागात में से, मिन समरतिन, फलों का, रिज़्कन रिज़्क, कालू, तो कहेंगे, कालू फेल माजी है, लेकिन याद रखिएगा, फेल माजी जब भी कयामत या आखिरत के साथ आए ना, तो मुदारे वाला तर्जमा होता है। कालू, उन्होंने कहा नहीं, बल्कि वो कहेंगे, क्योंकि जन्नत की बात हो रही है, वो कहेंगे हादल्लदी रुज़िक़ना मिन क़ब्लू, ये तो वही है जो इससे पहले भी हमें रिस्क दिया गया था। वह उतू बिही मुतशाबिहा, और वो दिए जाएंगे उससे मिलता जुलता। क्या मतलब? मतलब देखिए, आप किसी ऐसे फल या कोई ऐसी चीज आपको दी जाए जो कभी आपने देखी नहीं, तो आप खाते हुए कोई या पहली मर्तबा चखते हुए कोई राहत महसूस नहीं करेंगे। तो जन्नतियों को जो फल दिए जाएंगे,
वो शक्लो शुबाहत के एतबार से दुनिया के फलों से मिलते जुलते होंगे, जायके के एतबार से नहीं। जायके के एतबार से दुनिया के फलों से हजार गुना दर्जे बेहतर होंगे, दुनिया से मिलते जुलते इसलिए ताकि नफ्स कराहत महसूस ना करे बल्कि रगबत रखे उन फलों में। ये तो अनार है, ये तो अंगूर है, ये तो खजूर है जो दुनिया में हम खाते थे। वलहुम, और उनके लिए है, फीहा उनमें यानी उन जन्नतों में, अजवाज मुतहरा पाक पाक जोड़े, जोज की जमा अजवाज, जन्नतों में उनके लिए पाकीजा जोड़े हैं। वहुम फीहा खालिदून, और वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। पाकीजा बीवियां हैं, पाकीजा जोड़े हैं उनके लिए। पाकीजगी से मुराद जिस्मानी और अखलाकी दोनों पाकीजगियां, ना सिर्फ ये बल्कि वो इनमें हमेशा रहेंगे जन्नतों में। अल्लाह अकबर। फिर अल्लाह ने बात समझाने के लिए मिसालों को बयान किया। हमारा कुरान मिसालों से बड़ा पड़ा है। अभी हमने दो मिसालें पढ़ी थी जी, आग की मिसाल और बारिश की मिसाल। अब हम पढ़ने जा रहे हैं मच्छर की मिसाल। कुरानी मिसालों का बहुत फायदा है, बात समझ आती है। अरब बात को समझाने के लिए मिसालों को बयान किया करते थे। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला यस्ताही, नहीं शर्माता, अन यद्रिब मसलम्मा, कोई भी मिसाल वो बयान करे। दाराबा यद्रिब का मतलब होता है मारना, लेकिन जब भी इस चैप्टर के बाद दाराबा यद्रिब फेल के बाद मसल का लफ्ज आएगा तो उसका मतलब होगा बयान करना। अल्लाह नहीं शर्माता कि वो बयान करे कोई मिसाल। बऊदतन, मच्छर की, फमा फौकहा, या उससे भी अगली, मच्छर की या उससे अगली, मतलब उससे भी किसी और मक्खी की या कोई ऐसी मिसाल बयान करने से अल्लाह नहीं शर्माता। अच्छा, अब जब अल्लाह मिसालें बयान करता है तो फिर दो तरह के ग्रोह होते हैं। फअम्मल्लदीना आमनु, तो वो लोग जो ईमान लाए, फयालमूना, तो वो जानते हैं, इल्म रखते हैं, कि अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, कि ये उनके रब की तरफ से हक है। इल्म वाले कहते हैं जी जो भी है हक है क्योंकि अल्लाह ने बयान की। वह अम्मल्लदीना कफर, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, फयकुलूना, तो वो कहते हैं, मादा अरादल्लाहु बिहादा मसला, अल्लाह का इरादा क्या है इस मिसाल से, अल्लाह ने क्या चाहा इस मिसाल से। युदिल्लु बिही कसीरन, गुमराह करता है इसके जरिए बहुत सारों को, जो इसको सुनकर इसमें इतराज करके शको शुबा करके मजीद गुमराही में चले जाते हैं, तो इसके जरिए अल्लाह बहुत सो को गुमराह करता है। वह यहदी बिही कसीरन, और बहुत सो को हिदायत देता है। तो याद रखिएगा, जब भी ऐसी आयात पढ़ा करें ना, तो अल्लाह से एक दुआ मांगा करें। जब आपने ये पढ़ा ना युदिल्लु बिही कसीरन, तो अल्लाह से दुआ मांगा करें, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, ए अल्लाह हमें उनमें से ना बनाना जो कुरान पढ़कर भी कुरान को सुनकर भी गुमराह हो जाते हैं। वह यहदी बिही कसीरन, अल्लाह इस किताब के जरिए बहुत सो को हिदायत देता है, तो दुआ किया करें, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, ए अल्लाह हमें इस कैटेगरी में से बना। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, तो अल्लाह ने बता दिया अल्लाह किन को गुमराह करता है। अल्लाह गुमराह करता है इसके जरिए फासिकीन को। अब सवाल यह पैदा होता है कि फासिकीन कौन है। फासिकीन, तो इस आयत करीमा के अंदर फासिकीन की तीन निशानियां बता दी गई। अल्लदीन यनकुदून अहदल्लाह, जो अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं, मिन बाद मीसाकी, उसके पुख्ता हो जाने के बाद, अहद के पुख्ता हो जाने के बाद अहद को तोड़ते हैं। وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ, और काट डालते हैं जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया कि उसे मिलाया जाए, जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया ना कि उसको मिलाया जाए, उसको काटते हैं, तोड़ते हैं। क्या मतलब? मतलब रिश्तों को मिलाने का अल्लाह ने हुक्म दिया, ये रिश्तों को तोड़ते हैं। अहद को पूरा करने का हुक्म दिया, ये अहद को तोड़ देते हैं। وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, और जमीन में फसाद करते हैं। तो देखे ना, इस कुरान मजीद से फासिकीन हिदायत नहीं पा सकते। कौन फासिकीन? अहदों को तोड़ने वाले, रिश्तेदारियों को तोड़ने वाले, जमीन में फसाद करने वाले। तो अगर आप चाहते हैं आप कुरान से हिदायत पाएं, तो आपके अंदर ये तीन काम नहीं होने चाहिए। उलाइका हुमुल खासिरून, यही वो लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। कई फतक फुरून अबिल्ला, दावत ईमान है बड़े बेहतरीन उसलूब में, कैसे तुम कुफर करते हो अल्लाह का। वकुन तुम अमवाता, हालांकि तुम तो मुर्दा थे। ये वो आयत करीमा है, आयत नंबर 28, जिसमें दो मौतों का और दो हयातों का तज़किरा है।
तुम कैसे अल्लाह का इनकार करते हो। वकुन तुम अमवाता, तुम बेजान थे, मैयत की जमा अमवात, तुम बिल्कुल बेजान थे। फअहयाकुम, उस अल्लाह ने तुम्हें जिंदा किया। ये वाली जिंदगी, इस हयात से मुराद ये वाली जिंदगी है, और हमारे मुर्दा होने से मुराद जो इंसान अपनी पैदाई से पहले जिस हालत में होता है। थुम्मा युमीतुकुम, फिर वो अल्लाह तुम्हें मौत देगा, फिर वो अल्लाह तुम्हें मौत देगा। थुम्मा युहयीकुम, फिर वो अल्लाह तुम्हें जिंदा करेगा। तो देखिए, दो मौतें हैं, दो हयातें हैं। थुम्मा इलैही तुरजाउन, फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे, उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। अल्लाह हू अकबर। इससे मुराद, थुम्मा युहयीकुम से मुराद कयामत के हां जो उठाया जाएगा, इससे मुराद वो हयात है। और जब उठाए जाओगे तो तुम्हारा ये उठाया जाना एक मकसद के तहत होगा कि तुम्हें अल्लाह की तरफ लौटाया जाएगा, यौमुल हिसाब होगा। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीअ, अल्लाह वो जात है जिसने पैदा किया तुम्हारे लिए मा फिल अर्दि जमीअ, जो कुछ जमीन में है, जमीअन सब का सब। अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा किया जो कुछ जमीन में है सब का सब। थुम्मा इस्तवा इलस्समा, फिर वो अल्लाह मुतवज्जे हुआ आसमान की तरफ। इस्तवा का मतलब दो होते हैं, एक इरादा करना, मुतवज्जे होना, जब इस्तवा के कब के बाद आए इला, इसका सिला आए इला के साथ, और अगर इस्तवा चैप्टर के बाद आए आला तो इसका मतलब होता है मुस्तवी होना। तो यहां पर चूंकि इला है ना, तो मुतवज्जे होना के माना में। फिर वो अल्लाह मुतवज्जे हुआ आसमानों की तरफ। फसवाहुन्न सबअ समावातिन, तो अल्लाह ने उन्हें सात आसमानों में बराबर कर दिया। वह बिकुल्ली शयइन अलीम, और वो हर चीज का इल्म रखने वाला है, हर चीज का इल्म रखने वाला है। जमीनों आसमान की पैदाइश में तुम्हारे पास इंतहाई नाकिस इल्म है, तुम्हारी साइंस आज भी अगर कोई इंकिशाफ करती है तो इंतहाई नाकिस इल्म होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज का कामिल तरीन इल्म रखने वाला है। सफा नंबर 5 की तरफ चलते हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा है। अल्लाह अकबर। وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ, और जब कहा तेरे रब ने फरिश्तों से, इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, बेशक मैं बनाने वाला हूं जमीन में नाइब, खलीफा। कालू, उन्होंने कहा, अतजअलु फीहा, क्या ए अल्लाह तू बना रहा है फीहा, इसमें यानी जमीन में, मैं युफ्सिदु फीहा, जो इसमें फसाद करेगा, वह यस्फिकु दिमा, और खून बहाएगा, वह नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका, और हम तस्बीह कर रहे हैं तेरी हम्द के साथ। फरिश्तों ने कहा, अल्लाह हम तेरी हम्द, तेरी तारीफ के साथ तेरी तस्बीह कर रहे हैं। तस्बीह होता है अल्लाह को नकाइस और ऐबों से पाक करार देना, और हम्द होता है तारीफात को अल्लाह के लिए खास करना। जब आप कहते हैं ना, ला ताखुदु सिनतुन वला नौम, अल्लाह को ऊंग या नींद नहीं आती, तो मतलब आप अल्लाह की तस्बीह कर रहे हैं। ऊंग या नींद का आना ये नुक्स है, आप कह रहे हैं अल्लाह को नहीं आती, मतलब अल्लाह जालिम नहीं है, तो मतलब ये तस्बीह है, आप एक नुक्स की अल्लाह से नफी कर रहे हैं। और जब आप कहते हैं अल्लाह रहमान है, रहीम है, गफूर है, करीम है, तो ये है हम्द, खूबियों का इस्बात। तो उन्होंने कहा, अल्लाह हम तेरी तस्बीह करते हैं तेरी हम्द के साथ, वनुकद्दिसु लक, और अल्लाह हम तेरी पाकी बयान करते हैं, तकदीस बयान करते हैं। नाउज बिल्ला, ये कोई फरिश्तों ने एतराज नहीं किया था, मतलब ये अल्फाज से एतराज दिखाई देता है, लेकिन उनका ये एक सवाल था उनका अल्लाह के सामने, कि अल्लाह इंसान की खिलकत से जो इसके अंदर शहवात रखी गई है, तो इसका लाजमी नतीजा ये होगा कि ये फसाद बर्पा पर करेगा और खून बहाएगा। काला, अल्लाह ने फरमाया, इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, बेशक मैं जानता हूं जो तुम नहीं जानते। वअल्लमा आदमल अस्मा अकुल्लहा, अल्लाह ने सिखाया आदम अलैहिस्सलाम को नाम सारे के सारे। थुम्मा अरदहुम अला अल मलाइका, फिर उनको पेश किया फरिश्तों पर। फकाला, तो अल्लाह ने फरमाया, अम्बियूनी, बताओ मुझे, पहले अल्लाह फरिश्तों से मुखातिब, अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया, बताओ मुझे भी अस्माई हाउला, इन चीजों के नाम,
इन कुन तुम सादिकिन, अगर तुम सच्चे हो, अगर तुम सच्चे हो तो जरा इन चीजों के नाम बताओ। कालू, फरिश्तों ने कहा, सुबहानका, ए अल्लाह तू पाक है, ला इल्म लना, हमें कोई इल्म नहीं है, इल्ला मा अल्लमतना, मगर जो तू हमें सिखाए। ए अल्लाह तू पाक है, हमें तो बस वही इल्म है जो तू हमें सिखाए। इन्नका, बेशक तू अंतल अलीमुल हकीम, ए अल्लाह बेशक तू ही इल्म रखने वाला हिकमत वाला है। ए अल्लाह बेशक तू ही इल्म रखने वाला हिकमत वाला है। फरिश्तों को नाम नहीं पता थे, तो मतलब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को पैदा किया तो उसको सिफत इल्म दी, जो सिफत इल्म फरिश्तों के पास नहीं थी। सिफत इबादत थी, वो अल्लाह की तस्बीह कर रहे थे, लेकिन इन चीजों के नाम उन्हें नहीं पता थे। कौन सी चीजें? बाज ने कहा कायनात की चीजें, दीगर उलूम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो आदम अलैहिस्सलाम को सिखाए। कालू, फरिश्तों ने क्या कह दिया जी, सुभानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। और आपको पता है ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जो अल्फाज है ना, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, ये फरिश्तों का जिक्र है, क्योंकि फरिश्तों ने कहा था अल्लाह हम तेरी तस्बीह के साथ हम्द करते हैं, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही। काला, तो अल्लाह ने फरमाया, या आदम, ए आदम, अम बि हम, बताओ इन्हें, बी असमाइम, इन चीजों के नाम, ए आदम जरा इन्हें इन चीजों के नाम बताओ। फलम्मा अम्बअहुम, बस जब उन्होंने उनको बताए भी असमाइहिम, इन चीजों के नाम, कौला, अल्लाह ने फरमाया, याद रखिएगा अरबी जुबान में फेल होते ना, तो एक तालिबे इलम के लिए, कुरान मजीद को सीखने वाले के लिए बहुत जरूरी है कि उसको ये पता हो कि ये जो फेल है, इस फेल का फाइल कौन है, सब्जेक्ट कौन है, कहने वाला कौन है। जैसा कि आपने देखा, मैंने कहा कौला, अल्लाह ने फरमाया, अब यहां काला से उस काला का लफ्जी तर्जुमा है उसने कहा, अब सवाल ये किसने कहा, तो आपको सियाको सुबाक से पहचाना पड़ेगा कि काला का फाइल कौन है, सब्जेक्ट कौन है, किसने कहा काला, अल्लाह ने कहा। अलम अकुल लकुम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था, इन्नी आलमू, के बेशक मैं जानता हूं, गैब अस्समावाति वल अर्द, आसमानों और जमीन का गैब, आसमानों और जमीन की छुपी बातें मैं जानता हूं, वह आलम, और मैं जानता हूं, मा तुबदूना, जो तुम जाहिर करते हो, व मा कुंतुम तक्तुमून, और जो तुम छुपा रहे थे, जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपा रहे थे, मैं उसको जानता हूं। वह इज कुलना लिल मला इकतीस जुदू, और जब हमने कहा फरिश्तों से, सजदा करो, लि आदम, आदम से, जब हमने फरिश्तों को कहा कि आदम अलैहि सलाम को सजदा करो, फसजदू, तो उन्होंने सजदा किया फरिश्तों ने, इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के, अबा, उसने इनकार किया, वस्तकबर, और तकबर किया, वो काना मिनल काफिरीन, और वो हो गया काफिरों में से। वकुलना या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना, और हमने कहा ए आदम तुम रहो, व ज़ौजुका, और तुम्हारी ज़ौजा रहे, अल जन्नत, जन्नत में, वकुला, और तुम दोनों खाओ, मीन हाई से, यानी जन्नत से, रगदन, वाफर मिकदार में, हैथु शिअतुमा, जहां से तुम दोनों चाहो, वला तक़रबा, और तुम दोनों करीब ना जाना, हाज़िही शजरत, इस दरख्त के, फतकूना, तुम दोनों हो जाओगे, मिन अज़्ज़ालिमीन, ज़ालिमों में से। अल्लाहु अकबर। तो इबलीस जो था वो इस तकबर के अंदर आया कि आदम अलैहिस्सलाम को इतना दर्जा क्यों दिया जा रहा है, मुझे आग से पैदा किया गया है, मैं जिन्नात में से हूं, मुझे इतना दर्जा नहीं दिया गया, इनको इतना दर्जा क्यों दिया जा रहा है, तो उसने इनकार कर दिया और तकबर कर दिया। अल्लाह अकबर। और हो गया काफिरों में से उसी दिन, अल्लाह के और आदम अलैहिस्सलाम के इनकारियों में से हो गया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आदम अलैहिस्सलाम पर मजीद इनाम किए, और वो ये इनाम किए कि उनको जन्नत में ठहराया और कहा इसे खाओ पियो जो चाहते हो, लेकिन एक दरख्त से मना कर दिया, और अगर ये खाया तो तुम जालिमों में से हो जाओगे।
फअज़ल्लहुमा, तो फिसलाया उन दोनों को अश्शैतानु शैतान ने अनहा उससे, उस फल से, फअख्रजहुमा, तो उन दोनों को निकलवा दिया, मिम्मा उससे जो काना वो दोनों थे, फी ही उसमें, जिसमें वो दोनों थे उससे उसको फिसलवा दिया और निकलवा दिया। वकुलना, और हमने कहा इहबितू, उतरो जन्नत से तुम उतरो, बअदुकुम लिबअदिन अदुव, तुम्हारे बाज बाज के दुश्मन है। हालांकि वो थे तो दो, आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा, लेकिन जमा का लफ्ज इस्तेमाल हुआ इहबितू, तुम सब उतरो। वजह, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम की आगे औलाद और नस्ल होनी थी, तो जन्नत में होते तो सब जन्नत में होते, अब जब उतरे तो सब उतरे, तो इसलिए जमा का लफ्ज इस्तेमाल किया गया कि तुम सब उतरो, मतलब तुम हो दो लेकिन तुम्हारी तुम नस्लें भी तुम्हारी जमीन में हो, उतरो तुम सब, बअदुकुम लिबअदिन अदुव, तुम्हारे बाज बाज के दुश्मन है, वलकुम फिल अर्दि मुस्तकरुन, और तुम्हारे लिए है जमीन में ठिकाना, व मताउन, और फायदा, इलाहीन, एक वक्त तक। फतलक्का आदमु, तो आदम अलैहिस्सलाम ने सीखे, मिर रब्बिही, अपने रब से, कलिमात, इन कलिमात, आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलिमात सीखे, फताब अलैहि, तो अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल किया, इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक वो अल्लाह तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। तो चलिए जी देखते हैं चैट में से पहले कौन बताते हैं, पहले तीन लोगों का सिर्फ नाम लिया जाएगा, बताइए कि ये कलिमात से कौन से कलिमात मुराद हैं जो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सीखे थे। आदम अलैहिस्सलाम ने जो अल्लाह से कलिमात सीखे थे, बस इशारा कर दीजिए शुरू की, शुरू के कलिमात को लेकर, आदम अलैहिस्सलाम ने कलिमात सीखे अपने रब से तो अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल कर लिया, क्योंकि वो अल्लाह तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। आयत की आखिर में जो अल्लाह की सिफात होती है ना, उनका आयात के मफहूम से बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, तो चूंकि आयत में तौबा की कबूलियत की तरफ इशारा है, तो अल्लाह की सिफात देखिए तव्वाब और रहीम। अब याद रखिएगा, बाज लोग ये कहते हैं नाउज बिल्ला, बाज औकात मजाक के अंदर, बाज औकात की जी आदम अलैहिस्सलाम ने, हम तो जन्नत में थे, आदम अलैहिस्सलाम की वजह से जमीन में आ गए। हालांकि आप ऊपर पढ़ कर आए हैं कि अल्लाह ने इंसान को पैदा ही जमीन के लिए किया था, लेकिन एक खास प्रोसेस से गुजार कर अल्लाह ने इंसान को जमीन तक लाना था, ताकि इंसान को भी इस चीज का शऊर रहे कि वो है मेरा असल ठिकाना, जमीन पर मुझे भेजा गया है अल्लाह की इताअत के लिए, फरमाबरदारी के लिए, और अल्लाह की रहमत से मैंने अपने उस असल ठिकाने की तरफ ही लौटना है। चलिए जी माशाल्लाह दुरुस्त जो बात देखते हैं जी, सिस्टर रिजवाना खान है, जवाब दुरुस्त है। सिस्टर मारिया शेख हैं, जवाब दुरुस्त है। सिस्टर सिदरा खालिद हैं, जवाब दुरुस्त है। बारकल्लाहु फीकुम। और उसके अलावा माशाल्लाह 125 से ज्यादा लोगों की तरफ से जवाब मौसूल हुआ, माशाल्लाह बहुत से लोगों का जवाब दुरुस्त है, लेकिन पहले तीन जो टॉप पर लोग थे उनका मैंने नाम लिया, और वो माशाल्लाह तीनों ही सिस्टर्स हैं। इन कलिमात से मुराद कौन से हैं? रब्बना ज़लमना अनफुसना वा इल्लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ये कलिमात आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सीखे, और इन कलिमात को पढ़कर उन्होंने अल्लाह से तोबा की, अल्लाह की तरफ लौटे, तो अल्लाह ने उनकी तोबा को कबूल कर लिया। चलते हैं जी सफ़ा नंबर 6 की तरफ। अल्लाहू अकबर। बनी इसराइल का तज़किरा इस सफ़े पर शुरू हो रहा है, हिदायत और उस हिदायत का नतीजा, बनी इसराइल को दावत दी गई नेक काम करो और उस दिन से डरो, कयामत के दिन से डरो। कुल नहबितु मिन्हा जमीअन, हमने कहा तुम सब उतरो इस जन्नत से, मिन्हा यानी जन्नत से, जमीअन सब के सब, फइम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी, पस आएगी तुम्हारे पास, जरूर आएगी तुम्हारे पास, मिन्नी मेरी तरफ से, हुदन हिदायत, तो याद रखिएगा हिदायत वो होती है जो अल्लाह की तरफ से आए, तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत आएगी, फमन तबिया हुदाया, जिसने इतिबा की, पीरवी की मेरी हिदायत की, फला खौफुन अलैहिम, कोई खौफ नहीं होगा उन पर, वला हुम यहज़नून, और ना वो गमगीन होंगे, वल्लदीना कफरू, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, वकज़्ज़बू बी आयातिना, और उन्होंने जुटला दिया हमारी आयात को, उलाइका असहाबुन नार, तो ये हैं आग वाले, हुम फीहा खालिदून, वो उसमें रहेंगे हमेशा हमेशा। तो याद रखिएगा कि
देखिए ना, आयत नंबर 38 में मोमिनों के बारे में बताया गया, इस अल्लाह की हिदायत की इत्तिबा करने वालों के बारे में, और आयत 39 में इस हिदायत का इनकार करने वालों के बारे में बता दिया गया। ये जन्नत वाले हैं और ये आग वाले हैं। तो आप कुरान का स्लूप देखेंगे कि अक्सर अहले ईमान और अहले कुफर और उनका बदला, उनकी जजा, उनकी सजा एक साथ होगी। अहले ईमान और उनकी जजा, अहले कुफर और उनकी सजा, जैसा कि यहां पर है। इस उसलूब पर आपने बड़ा गौर करना है। और मैंने वही कहा कि जब हम तिलावत के दौरान ऐसी आयत से गुजरे, फमन तबिया हुदा या फला खौफ अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो दुआ मांगी अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। और जब हम ऐसी आयत से गुजरे, वल्लज़ीना कफरू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। अल्लाहु अकबर। आयत नंबर 40 से लेकर आयत नंबर 120 तक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र होने तक बनी इसराइल का तज़किरा है। इतना तवील तज़किरा बनी इसराइल का, क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्हें हमसे पहले हिदायत दी गई, तो इनकी आदात, इनके अखलाक, इनके एतवार सब कुछ तफसील से बयान होने हैं। तो हमने क्या करना है कि हम अपने अंदर कोई ऐसी सिफत ना आने दे जो बनी इसराइल के अंदर थी, वरना कहीं ऐसा ना हो कि जैसे वो हलाक हुए ऐसे हम भी ना हलाकत के अंदर पड़ जाए। समझ आ गई ना आपको? तो बनी इसराइल का तज़किरा बड़ा तफसीली आ रहा है। जी, तो ये बनी इसराइल का तज़किरा हम शुरू करते हैं आयत नंबर 40 से। आयत 40 से, अल्लाहु अकबर। या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी औफ बिअहदिकुम व इय्याय फरहबून। अल्लाह ने उन्हें कितने काम करने का हुक्म दिया, या बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटो। बनी बेटो असल में था बनी ना, नून हजफ हो गया एक कायदे की वजह से, इदाफत के अंदर नून हजफ हो जाता है जमा का। इसराइल लकब है याकूब अलैहिस्सलाम का, ए याकूब अलैहिस्सलाम के बेटो और उनकी आने वाली औलादो, मतलब हजरत यूसुफ और उनके 11 भाई, ये 12 कबीले बनी इसराइल जिनसे बने। पहला हुक्म दिया, उज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, याद करो मेरी एहसान, मेरी नेमत को जो मैंने तुम पर इनाम की। दूसरा हुक्म, वा औफू बिअहदी, मेरे अहद को पूरा करो। नतीजा क्या होगा? ऊफी भी अहदिकुम, मैं भी तुम्हारा अहद पूरा कर दूंगा। अगला हुक्म, वा इया या फरहाबून, खास मुझ ही से डरो। उससे अगला हुक्म, वा आमिनू, और ईमान लाओ। किस पर ईमान लाओ? बिमा अनजल तू, जो मैंने नाजिल किया, मुसद्दिकल लिमा माअकुम, तस्दीक करने वाला है उसकी जो तुम्हारे पास है। कुरान मजीद पर ईमान लाओ, ये कुरान मजीद उसकी तस्दीक करने वाला है जो तुम्हारे पास है, तो रात इंजील की तस्दीक करने वाला है। वला तकूनू अव्वल काफिरिन बिही, और इसके सबसे अव्वलीन काफिर ना हो जाओ। काफिर होते हैं जो जानते बूझते, समझ कर, जान बूझ कर उसका इनकार कर दे। तो तुम अच्छी तरह से कुरान की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत के मुकिर हो, अब अगर तुम इनकार करोगे तो तुम अव्वलीन कुफार में से हो जाओगे। तो इस कुरान के अव्वलीन कुफार में से ना हो जाओ। वला तश्तरू बी आयाती समनन कलीला, और ना तुम बेचो मेरी आयात को थोड़े दामों में, कम दामों में मेरी आयात को ना बेचो। वा इय्या या फत्तकून, और खास मुझ ही से डरो। ये जो नून के नीचे जेर है ना, असल में था फत्तकूनी, तकवा इख्तियार करो, परहेजगार इख्तियार करो मेरी। वला तलबिसुल हक बिल बातिली, और ना खल्त मल्त करो हक को बातिल के साथ। व तक तुमुल हक, और तुम छुपाते हो हक को। व अन तुम तालमून, और तुम जानते हो, जानते बूझते तुम हक बात को छुपा लेते हो। तो ये आप देखें ना, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनी इसराइल को खिताब फरमाया, मेरी नेमत को याद करो, अहद को पूरा करो, मुझसे डरो,
जो कुरान मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतारा उस पर ईमान लाओ, इसके पहले काफिर ना बन जाओ, मेरी आयात को थोड़े थोड़े दामों में ना बेचो, मतलब दुनियावी मामूली फ़ायदे के पीछे मेरे दीन को ना बदलते फिरो, और मेरा ही तकवा इख्तियार करो, हक को बातिल से मिक्स ना करो, हक को मत छुपाओ, इल्म रखने के बावजूद तुम हक बात को छुपा लेते हो। नौ खिताबात अल्लाह ने बनी इसराइल से फरमाए। आप जरा गौर कीजिए ना, मतलब सिर्फ कितनी आयात में जी, तीन आयात के अंदर, 40, 41, 45, तीन आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनसे नौ खिताबात फरमाए। अल्लाह हू अकबर। वह अकीम उस सलात, मजीद क्या कहा, मजीद जरा शुमार कीजिए। वह अकीम उस सलात, और नमाज को कायम करो। वह आत उस जक़ात, और जक़ात को दो। वरकऊ मअर राकईन, और रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। अल्लाह अकबर। रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, तो इसी आयत करीमा से उलमाए किराम ने नमाज बा जमात की फर्जियत की तरफ इशारा किया कि रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, मतलब ये कि जमात के साथ जाकर नमाज पढ़ो। अतअमुरूनन्नास बिलबिर, क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का। वतनसौना अनफुसकुम, और तुम भूल जाते हो अपने आप को, दूसरों को नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो। वह अन तुम तत्लूनल किताबा, हालांकि तुम किताब को पढ़ते हो तिलावत करते हो। अफला ताकिलून, तो तुम अकल नहीं रखते। वस्ताइनू बिसबरी वस्सला, और मदद तलब करो सबर और नमाज के साथ। वह इन नहा लकबीरातुन, और बेशक ये अलबत्ता बहुत बड़ी है, नमाज बहुत बड़ी है। इल्ला अल खाशईन, मगर डरने वालों पर, जिनके दिल में अल्लाह का डर होता है ना, उनके लिए नमाज वजनी नहीं होती, और कि जिनके दिलों में निफाक होता है उनके लिए नमाज बहुत बड़ी वजनी चीज हो जाती है। अल्लाह अकबर। तो हमें ये गौर करना चाहिए कि मेरे लिए नमाज बहुत बड़ी चीज है या बहुत आसान चीज है, उसी के मुताबिक अपने ईमान को जांचिए। सब्र और नमाज के साथ अल्लाह की मदद तलब कीजिए। क्या मतलब, मतलब ये कि तुम जब तुम्हें अल्लाह की मदद की जरूरत है तो सब्र करो और नमाज कायम करो। तो खाशियाइन के लिए नमाज बड़ी नहीं है। अच्छा, फिर वो खाशियाइन कौन है? अल्लाह ने बताया जी, अल्लदीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, वो लोग हैं जो यकीन रखते हैं कि वो मुलाकात करने वाले हैं अपने रब से, जो ये यकीन रखते हैं कि वो अपने रब से मुलाकात करेंगे। वअन्नहुम इलैहि राजिऊन, और वो अल्लाह की तरफ लौटने वाले हैं, जिन्हें यकीन है कि वो अल्लाह से मिलेंगे क़यामत के दिन, अल्लाह के सामने पेश होंगे, अल्लाह से मिलने पर उन्हें यकीन है, उनके लिए नमाज बड़ी नहीं है, और वो अल्लाह की तरफ लौटेंगे, उनके लिए नमाज बड़ी नहीं है। या बनी इसराइल अदकुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, दोबारा वही आयत, ए बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटो, याद करो मेरी नेमत जो मैंने तुम पर इनाम की। व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, और मैंने तुम्हें फजीलत दी तमाम जहानों पर, तमाम जहानों के अंदर मैंने तुम्हें हिदायत के लिए चुन लिया था। वत्तकू यौमन, और डरो उस दिन से। ला तजजी, कयामत के दिन के बारे में अल्लाह ने चार चीजें बता दी। पहली चीज, ला तजजी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ, कोई जान किसी जान को कोई फायदा नहीं देगी। नंबर दो, वला युक्बलु मिनहा शफा, नहीं कबूल की जाएगी सिफारिश। वला युखजु मिनहा अदलुन, कोई बदला भी नहीं लिया जाएगा कि अपनी जान बख्शवा लेगा उस दिन कोई चीज देकर, कोई चीज बदले में नहीं होगी। चौथी, वला हुम युनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी, कोई किसी को फायदा नहीं दे सकेगा, सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी, बदला नहीं लिया जाएगा, और उनकी मदद नहीं की जाएगी। अब सवाल यह पैदा होता है कि कयामत के दिन सिफारिश तो हक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शफाअत का इख्तियार दिया जाएगा, और अहले ईमान में से जो सालिहीन है जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हुक्म होगा वो सिफारिश करेंगे,
तो इससे मुराद क्या है, वला युकबलु मिनहा शफाअतुन, मतलब ये कि अल्लाह के हुक्म के बगैर, अल्लाह की मर्जी के बगैर किसी की सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी। सिफारिश करने वाला भी अल्लाह के हुक्म से करेगा और जिसके लिए कर रहा होगा वो भी अल्लाह के हुक्म से ही होगा। अल्लाहु अकबर। सवा नंबर 7 की तरफ चलते हैं। वा इज नज्जैनाकुम मिन आलि फिरौन, और जब हमने तुम्हें निजात दी आले फिरौन से, फिरौन की आल से हमने तुम्हें निजात दी, क्या करते थे वो, यसूमूनकुम सू अल अज़ाब, चखाते थे तुम्हें सख्त अजाब, युज़बिहूना अबनाअकुम, वो तुम्हारे बेटों को ज़िबा करते थे, वयस्तहयूना निसाअकुम, और तुम्हारी औरतों को जिंदा छोड़ते थे, क्योंकि फिरौन को किसी बदबख्त ने ये अंदाजा लगाकर बता दिया आने वाले वक्त के अंदर एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जो आपकी सल्तनत के लिए खतरा होगा। वो इतना बड़ा जालिम था कि वो कहने लगा कि जो बच्चे पैदा हों उनको मार डाला जाए, ताकि ना कोई बच्चा बचे और ना मेरी सल्तनत के लिए कोई खतरा पैदा हो। तो अल्लाह ने फताए बनी इसराइल को ये याद करवाया कि देखो, क्या तुम्हें वो फिरौन के मजालिम याद नहीं है? फिरौन कितना बड़ा तुम पर जुल्म किया करता था, तुम्हारे बेटों को ज़िबा कर दिया करता था और औरतों को छोड़ दिया करता था। वफी ज़ालिकुम बलाउन, और इसके अंदर आजमाइश थी, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से अजीम, बहुत बड़ी इसमें तुम्हारी तरफ, तुम्हारे लिए तुम्हारे रब की तरफ से आजमाइश थी। तो याद रखिएगा, दुश्मन का अहले ईमान पर मुसल्लत हो जाना ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है। आजमाइश एक इम्तिहान होता है अहले ईमान का, कि ये ईमान के अंदर डट कर रहते हैं या नहीं। अल्लाह अकबर। और दूसरा ये कि ये अल्लाह की तरफ पलटते हैं या नहीं। जमीन के जिस खित्ते पर भी अहले ईमान पर दुश्मन गालिब आ जाए ना, तो अल्लाह की हिकमत ये होती है कि ये अपने दीन की तरफ पलटें। और नंबर 2, ये अल्लाह इनके ईमान को देख रहा है। अल्लाह अकबर। व इज फरकना बिकुमुल बहरा, अल्लाह ने उन्हें एक और इनाम याद कराया बनी इसराइल को, कि जब हमने अलग कर दिया अलग कर दिया हमने तुम्हारे लिए समुंदर को, फरकना फर्क कर दिया, उसमें अलग अलग कर दिया, दो टुकड़ों में कर दिया उसको, फअंजैनाकुम, बस हमने तुम्हें निजात दी, वह अगरकना आले फिरौना, और आले फिरौन को हमने गरक किया, वह अंतुम तंजुरून, और तुम देख रहे थे कि हमने आले फिरौन को गरक किया। वह इज वादना मूसा 40 लैला, और जब हमने वादा किया मूसा अलैहिस्सलाम से 40 रातों का, क्या वादा था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया 40 दिनों के लिए। ये तब की बात है जब अरब मिसर, ये जो बनी इसराइल है, बनी इसराइल ये मिसर से निकले थे और सेहरा के अंदर थे, मनोसलवा उन्हें मिल रहा था, तरह तरह की नेमतें थी जिनका तज़किरा आगे आ रहा है। तो 40 रातों का हमने वादा किया, मतलब 40 दिनों का, तो तुमने क्या किया, तुम अत्तखज़्तुमुल इजला, फिर तुमने पकड़ लिया बछड़े को, मतलब माबूद बना लिया उसको, मिन बाद ही, इसके बाद, मतलब इस वाकिए के बाद तुमने फिर बछड़े को अपना माबूद बना लिया, वान तुम जालिमून, और तुम जुल्म करने वाले थे, इतना बड़ा जुल्म तुम कर गए, सुम्मा अफ़ौना अनकुम, फिर हमने तुम्हें मुआफ किया, मिन बादे दालिका, इसके बाद, लअल्लकुम तश्कुरून, ताकि तुम शुक्र करो, अल्लाह ने मुआफ इसलिए किया कि तुम शुक्र गुजार बन जाओ। वह इद आतेना मूसल किताब अवल फुरकान, और जब हमने दी मूसा अलैहि सलाम को किताब और फुरकान, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पाओ। तो याद रखिएगा, यहां तौरात के भी दो वसब बयान हुए, अल किताब अल फुरकान, क्योंकि जो आसमानी किताब होती है ना, हर आसमानी किताब अपने जमाने में फुरकान होती है, हको बातिल में फर्क करने वाली होती है। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, बेशक तुमने जुल्म किया अपने ऊपर, अपनी नफ्सों पर,
بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ, पकड़े पकड़ कर बछड़े को, बछड़े को पकड़ कर मतलब बछड़े को माबूद बनाकर, फतूबू तोबा करो, इला बारीकुम अपने खालिक की तरफ, बारी नाम भी होता है ना अब्दुल बारी, अल बारी ओ अल्लाह की सिफत है, तो बारीकुम जो तुम्हारा खालिक है तुम्हें पैदा करने वाला है उसकी तरफ तोबा करो। तोबा का लफ्ज मतलब होता है पलटना, उस अल्लाह की तरफ पलटो। फक्तुलू अनफुसकुम अपने आप को कत्ल करो। तो याद रखिएगा ये आज हमें अल्लाह का करोड़ हाँ शुक्र अदा करना चाहिए। एक गुनाहों में लथड़ा इंसान अल्लाह के सामने पेश होता है, अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु, ए अल्लाह मुआफ कर दे, अल्लाह मुआफ कर देता है। सच्ची तौबा होनी चाहिए चार शुरूत के साथ, गुनाह छोड़ा है, नदामत है, आइंदा ना करने का पुख्ता आजम है, बंदों के साथ ताल्लुक है तो वह हक वापिस करे, अल्लाह मुआफ कर देते हैं। बनी इसराइल ने जब ये शिर्क कर लिया, बछड़े को माबूद बना लिया, तो देखें उनकी तोबा क्या थी। उनकी तोबा ये थी कि रात के अंधेरे में खेमों से निकल जाओ और एक दूसरे को कत्ल करो, फिर जाकर अल्लाह तुम्हारी तोबा कबूल करेगा। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है, इंदा बारिकुम तुम्हारे पैदा करने वाले के यहां, फताब अलैकुम वो तुम्हारी तोबा कबूल करेगा। याद रखिएगा ताबा के बाद जब भी आला आते ना तो इसका मतलब होता है तोबा कबूल करना, वो तुम्हारी तोबा कबूल करेगा। इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक वो तोबा कबूल करने वाला रहम करने वाला है। अल्लाहु अकबर। व इज कुल्तुम या मूसा, और जब तुमने कहा है मूसा, लन नुमिन लका, हरगिज हम ईमान नहीं लाएंगे तुझ पर, हत्ता नरल्लाह जहरतन, यहां तक कि हम अल्लाह को देख लें जाहरी तौर पर। जाहरतन का मतलब है खुल्लम खुल्ला, वाजे तौर पर हम अल्लाह को ना देख लें। यानी ये बनी इसराइल का इतना इतना कोई अजीब किस्म का मुतालबा था ना कि मूसा हम आप पर तब ईमान लाएंगे जब अल्लाह हमें सामने दिखाई दे। जब ये मुतालबा किया तो फिर क्या हुआ, फअखदत को मुसाइका, तुम्हें पकड़ लिया साइका, पढ़कर आए सवाइक जमा है, साइका वाहिद है गिरने वाली बिजली, आसमानी बिजली ने तुम्हें आ लिया, ये अल्लाह की सजा आ गई। वह अंतुम तंजुरून, और तुम देख रहे थे, अच्छी तरह से तुम देख रहे थे, आसमानी बिजली ने तुम्हें आ लिया। तुम मबास ना कुम, फिर हमने तुम्हें उठाया, मिम बादी मौतिकुम तुम्हारी मौत के बाद, लअल्लकुम तशकुरून ताकि तुम शुक्र करो। तो बनी इसराइल पर अल्लाह का अजाब आया, ये सारे मर गए और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको जिंदा किया, दोबारा ये जिंदा हुए, उठे दोबारा से जिंदा हो गए। वजह क्या थी कि ये शुक्र करें। अल्लाह ने फरमाया वा ज़ल्लना अलैकुमुल ग़मामा, और हमने साया किया तुम पर बादलों का, तुम रेगिस्तान में चल रहे हो, गर्मी महसूस हो रही है, हमने तुम पर बादलों का साया कर दिया। वा अनज़ल्लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने तुम पर मनो सलवा को नाजिल किया। ये दो बेहतरीन खाने थे, एक शहद की तरह का खाना था और दूसरे परिंदे थे, परिंदे भी उनके आराम से गिरफ्त में आ जाते और वो उनको शिकार करके खाते, और जब सुबह उठते तो दरख्तों पर शहद नुमा खाना होता। मनोसलवा कुलू मिन तय्यिबात मा रज़क़नाकुम, पाकीजा चीजों में से खाओ जो हमने तुम्हें रिस्क दी। अल्लाह ने फरमाया वमा वालमूना, इन तमाम हरकतों से वमा वालमू, नहीं उन्होंने जुल्म किया ना हम पर, उन्होंने हम पर तो नहीं जुल्म किया तो फिर किस पर किया। वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, अपने नफ्सों पर जुल्म किया करते थे। देखे ना यज़लिमून फेल मुज़ारे, उससे पहले कहां है चैप्टर आया माज़ी इस्तिमरारी, अपने ऊपर जुल्म किया करते थे, हमारे ऊपर तो उन्होंने जुल्म नहीं किया। अल्लाह हू अकबर। सफर नंबर 8 की तरफ चलते हैं। आप तमाम लोग जो क्विज़ेस आपके सामने आ रहे हैं उनको भी हल कीजिए।
जी बारक अल्लाहु फीकुम व अहसन अल्लाहु इलेकुम। तो हमारे सामने है पहले पारे का सफर नंबर 8 और बनी इसराइल का ही तफसील से तज़किरा है। तो मैंने कहा एक एक बनी इसराइल की आदत को पढ़ते हुए मेरे और आपका क्या होना चाहिए कि मैं अपने अंदर या हम अपने अंदर वैसी सिफात को नहीं आने देंगे जैसी बनी इसराइल के अंदर थी। अल्लाह इज कुल नद खोलू, और जब हमने कहा दाखिल हो जाओ, 40 साल तक ये रेगिस्तानों में फिरते रहे, फिर अल्लाह से मुतालबा किया, मूसा अलैहि सलाम से कहा कि हमने मनो सलवा नहीं खाना, हमने किसी बस्ती में जाना है, वहां जो कुछ लोग ज़राअत करते हैं उसके जरिए हम अपना गुजर बसर करेंगे। तो जब हमने कहा दाखिल हो जाओ बस्ती में, फकुलू मिन्हा, खाओ उससे, हैसु शिअतुम, जहां से तुम चाहो, रगदन, वाफर मिकदार में, वाफर मिकदार में खाओ। अल्लाहु अकबर। वदखुलुल बाबा सुज्जदा, और दाखिल हो जाओ दरवाजे में सजदे की हालत में, मतलब उस बस्ती के जो दरवाजे हैं पुराने वक्तों में, जो शहर के बाहर दरवाजे होते थे शहर में एंट्रेंस के लिए, उस बस्ती में जब तुम दाखिल होना है तो सजदे की हालत में होना है। वकुलू हित्ता तुन, और कहना है हित्ता, हित्ता का मतलब होता है इग़फ़िर लना, ए अल्लाह हमें बख्श दे, नग़फ़िर लकुम, हम तुम्हें बख्श देंगे, खताया, तुम्हारी खताओं को, वसनजीदुल मुहसिनीन, और हम ज्यादा देंगे एहसान करने वालों को। तो अल्लाह ने फरमाया फबद्दललदीना ज़लमू, बदल डाला उन लोगों ने जिन्होंने जुल्म किया था, जालिमों ने बदल डाला, कौलन, बात को, गैर अल्लज़ी क़ीला लहुम, उसके अलावा जो उनसे कही गई थी। क्या मतलब? हित्तातुन की बजाय बदल कर वो कहने लगे हिंता, हिंता कहते हैं गंदम का दाना, हिंता कहना शुरू हो गए हित्तातुन की बजाय, और सजदा करते हुए भी दाखिल नहीं हुए। अल्लाहु अकबर। फबद्दललदीना ज़ालमू, ज़ालिमों ने बदल डाला, कौलन, बात को, गैर अल्लज़ी क़ीला लहुम, उसके अलावा जो उनसे कही गई थी, फअंज़लना अलल्लज़ीना ज़ालमू, तो हमने नाजिल किया उन लोगों पर जिन्होंने जुल्म किया था, रिज़्ज़म मिनस्समा, आसमान से अजाब को। सही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जो ताऊन की बीमारी है ना, ये असल में बनी इसराइल के लिए वो अजाब ही है, ये ताऊन की बीमारी बनी इसराइल के लिए वो अजाब ही है, उसी अजाब, उसी रिज का एक हिस्सा है। तो हमने आसमान से तुम पर बीमारी उतारी, बीमा कानू यफ सुकून, सबब किया था जी, बासबब के माना में है, बसबब उसके जो वो फिस्क किया करते थे, उनके गुनाहों के सबब और अल्लाह की नाफरमानियों के सबब उन पर बीमारियां आई। तो हमें क्या पता चलना चाहिए इन आयात से कि अगर हम भी अल्लाह की नाफरमानी की तरफ जाएंगे और फिस्को फजूर की तरफ जाएंगे तो हम पर भी वैसे ही अल्लाह का अजाब आ सकते हैं जैसे बनी इसराइल पर आया, और ऐसी ऐसी बीमारियां जिनका पहले नामो निशान नहीं होता था। अल्लाह अकबर। फरमाया अल्लाह ने वाइदिस्तस्का मूसा लिकौमिही, और जब तलब किया मूसा अली सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी, इस्तस्का तलब उसका, या पानी को तलब करना, पानी को तलब किया मूसा अली सलाम ने, फकुल न दरिब बि आसाक अल हजर, तो हमने कहा मारो अपनी आसा को पत्थर पर, फन फजरत मिन हुस्नता अशरत आईना, फूट पड़े उससे 12 चश्मे, कद आलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम, तहकीक जान लिया हर लोगों ने, तमाम लोगों ने, मशरबहुम अपने पानी पीने की जगह, मशरब कहते हैं ना घाट को, वो जो पानी पीने की जगह होती है ना, तो हर किसी ने अपने पानी पीने की जगह को जान लिया, मतलब वो 12 कबीले थे, 12 चश्मे जारी हो गए, और हर किसी, हर कबीले को पता चल गया कि मेरा कौन सा चश्मा है। ना सिर्फ चश्मे जारी हुए बल्कि उनको उन चश्मों तक उनकी पहुंच, रसाई हो गई। अल्लाह ने फरमाया कुलू वशराबू, खाओ पियो, मिर रिज़्क़ इल्ला अल्लाह के रिज़्क़ से, वला तअसौ फिल अर्द मुफ़सिदीन, जमीन में फसाद करते हुए ना फिरो, खाओ पियो लेकिन जमीन में फसाद करते हुए ना फिरो। वहीद कुल तुम या मूसा, और जब तुमने कहा है मूसा,
لن نصبر على طعام واحد ہرگز ہم صبر نہیں کریں گے ایک کھانے پر. فدع لنا ربك دعا کیجئے اپنے رب سے, یعنی یہ ان کا اپنا مطلب ان کے اس انداز کے اندر ان کا ایک بے رغبتی دیکھیے. یہ بھی تو کہہ سکتے تھے نا اے موسیٰ ہمارے رب سے دعا کیجئے, آپ اللہ کے نبی رسول ہیں اللہ آپ کی سنے گا, لیکن کہا اپنے رب سے دعا کیجئے, اپنے رب کو پکاریے, تو کیا وہ تمہارا رب نہیں ہے؟ اللہ اکبر. اپنے رب سے دعا کیجئے, مانگیے, یخرج لنا مما تنبت الارض کہ وہ نکالے ہمارے لیے اس میں سے جو تم بھی تو الارض زمین اگاتی ہے, جو زمین اگا رہی ہے نا اس سے وہ ہمارے لیے نکالے, من بقلیہا کوئی ساگ وغیرہ, وقثائیہا ککڑی وغیرہ, وفومیہا گندم وغیرہ, وعدسیہا مسور کی دال وغیرہ, وبصلیہا اور پیاز. یہ جو زمین کی پیداوار ہے نا ساگ ککڑی گندم مسور کی دال اور پیاز وغیرہ, ایسی چیزیں اللہ زمین سے نکالے, یہ منو سلوا ہم نہیں کھاتے. قالا حضرت موسیٰ نے کہا اتستبدلون الذی ہوا ادنا کیا تم بدلنے کا مطالبہ کر رہے ہو اس چیز کے جو ادنا ہے, باللذی اس چیز کے مقابلے میں ہوا خیر جو بہتر ہے. اللہ کے بندو وہ تمہارے لیے خیر ہے, وہ بہتر ہے, تمہیں کوئی زیادہ مشقت نہیں کرنی پڑی, اتنا پاکیزگا رزق آ رہا ہے. اللہ نے خود اس رزق کے بارے میں فرمایا کلو من طیبات ما رزقناکم, پاکیزہ رزق ہے کھاؤ. اللہ اکبر. تو سزا یہ آگئی, اہبطوا مصرا داخل ہو جاؤ شہر میں, اترو اس شہر میں. یاد رکھیے گا یہاں مصر سے مراد کو یہ موجود ہے ایجپٹ نہیں ہے, اور یہ بنی اسرائیل کو سزا کے طور پر کہا گیا تھا کہ ٹھیک ہے اگر تم یہاں رہ کر, مطلب اللہ کی حکمت یہ تھی کہ تھوڑا آبادی سے دور رہو اور اپنی اصلاح کرو, اپنی اندر بہتری لاؤ, اللہ تمہیں رزق دے گا, تم اللہ کا شکر گزار بندے بنو, لیکن اگر تم اپنی اصلاح کی طرف نہیں آ رہے اور اپنی اس ہٹ درمی پر قائم ہو تو ٹھیک ہے پھر شہر میں چلے جاؤ. مصر عربی زبان میں کسی بھی شہر کو کہتے ہیں. فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ تو بے شک تمہارے لیے ہے جو تم نے سوال کیا, جو تم نے یہ مانگا نا زمین کی پیداوار یہ تمہارے لیے ہے. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ اور ڈال دی گئی ان پر ذلت اور مسکنت, ان پر ذلت اور مسکنت ڈال دی گئی. ذلت سے مراد مطلب رسوائی ہے, اور مسکنت بھی تقریباً قریب قریب اسی کے معنی میں ہے, مطلب لاچاری. ذلت رسوائی اور مسکین بھی اسی سے ہے, مطلب ایسی لاچاری جس میں انسان کے پاس کل کا کھانا بھی نہ ہو, یہ لاچاری فقیری اور رسوائی تم پر اللہ کی طرف سے ڈال دی گئی. وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ اللہ کے غضب کو لے کر لوٹے, اللہ کے غصے کو لے کر لوٹے. ذَلِكَ یہ سب کیوں ہوا, کیوں رسوائی ان کا مقدر بنی؟ با سبب کے معنی میں ہے, بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ کہ وہ اللہ کی آیات کا کفر کرتے تھے. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ بغیر حق کے نبیوں کو قتل کرتے تھے. بنی اسرائیل کی بہت بڑی بیماری کہ وہ انبیاء کو قتل کر دیا کرتے تھے. اگر انہوں نے مدینہ کے یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا ارادہ کیا کھانے میں زہر دے کر تو یہ ان کی تاریخ ہے. آج اگر وہ مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں, ان کے دلوں میں رتی برابر رحم نہیں آ رہا, تو یہ ان کی تاریخ ہے. ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ یہ کیوں تھا؟ یہ سبب یہ تھا, باسبب کے معنی میں, بِمَا عَصَوْا جو انہوں نے نافرمانی کی, وَكَانُوا يَعْتَدُونَ اور وہ حد سے بڑھ جاتے تھے. اعتداء ہوتا ہے حد سے بڑھ جانا, حد سے بڑھ جایا کرتے تھے. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, وَالَّذِينَ هَادُوا اور جو لوگ یہودی ہوئے, وَالنَّصَارَى اور نصارہ عیسائی, وَالصَّابِئِينَ اور صابی, یہ بھی یہود و نصارہ کی طرح ایک قوم گزری ہے, ان سب میں سے من آمن باللہ جو اللہ پر ایمان لائے, والیوم الآخری اور قیامت کے دن پر, وعامل صالحا اور نیک اعمال کرے, فلہم اجرہم عند ربہم تو ان کا اجر ہے ان کے رب کے ہاں, ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون اور ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. تو
तो याद रखिएगा, इस आयत का ये मतलब कतान नहीं है, जिस तरह बाद लोगों ने समझ लिया कि देखें जी अगर कोई यहूदी है या कोई ईसाई है, अपने दीन पर बाकी है, अल्लाह पर और कयामत के दिन पर ईमान रखता है, अच्छे काम करता है तो अल्लाह उसको अजर देगा। ये मतलब है कि दीन इस्लाम से पहले अगर कोई ईसाई अपनी ईसाइयत पर था, कोई यहूदी अपनी यहूदियत पर था और अल्लाह पर ईमान रखता था कयामत के दिन पर अच्छे अमाल करता था तो अल्लाह उसको अजर देगा। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने के बाद यहूदियत या ईसाइयत की कोई हैसियत बाकी नहीं रहती, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुल नौए इंसानियत की तरफ भेजा गया, सिर्फ कोई अहले अरब या अजम के लिए नहीं, यहूद और नसारा में से हर एक की तरफ भेजा गया। चलिए जी, अब अल्लाह रब्बुल इज्जत बनी इसराइल को कुछ और याद करवा रहे हैं, वो तूर का वादा। वा इद अखदना मीसाकुम, जब हमने तुमसे अहद लिया, वा रफअना फौकुम तूर, और हमने तुम पर तूर को बुलंद किया। क्या मतलब? मतलब बनी इसराइल को ऐसे लगा कि कोहे तूर अभी उनके ऊपर आ जाएगा। खुदू मा आतैनाकुम बिकुव्वा, थामो, पकड़ो जो हमने तुम्हें दिया कुव्वत के साथ। वज़कुरू मा फीही, और याद करो जो इसमें है, जो इसके अंदर है ना, उसका जिक्र करो। लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। थुम्मा तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिका, फिर इसके बाद तुम फिर गए। फलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम, बस अगर ना होता ना तुम पर अल्लाह का फजल, व रहमत, और उस अल्लाह की रहमत, लकुंतुम मिनल खासिरीन, तो अलबत्ता तुम हो जाते खसारा पाने वालों में से। अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम खासिरीन में से थे, लेकिन अल्लाह की रहमत थी, वो पहाड़ तुम पर अजाब की सूरत में गिरा नहीं, बल्कि अल्लाह ने तुम्हें वार्निंग देकर बचा लिया। वलकद अलिमतुम अल्लज़ीन अतदौ मिनकुम फिस्सब्त, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको मना किया था हफ्ते वाले दिन शिकार नहीं करना। दो तरह की रिवायात है, एक रिवायत ये कहती है कि वो जुमे की रात को एक तालाब के अंदर पानी जमा कर लिया करते और हफ्ते वाले दिन जाकर उस तालाब से शिकार करते और कहते देखे जी अल्लाह ने समुंदर से शिकार करने से मना किया, हम तो इस तालाब से कर रहे हैं। और दूसरा यह था कि वो हफ्ते वाले दिन जाकर जाल डाल दिया करते थे और फिर इतवार वाले दिन जाकर उस जाल को निकालते तो कहते देखे हम शिकार तो इतवार वाले दिन कर रहे हैं। वजह यह थी, मतलब अल्लाह की, देखिए जब आपके लिए जिस चीज से आपको रोका गया ना वो आपकी दस्तरस में आ जाए ना, तो याद रखिएगा अल्लाह की आजमाइश है। तो उनके साथ ये हुआ था कि हफ्ते वाले दिन सबसे ज्यादा मछलियां उनके पास आती थी, बड़ी आजमाइश थी कि जिस दिन मना किया गया उसी दिन उन्हें पानी के किनारों पर मछलियां नजर आ रही हैं। तो ये अल्लाह ने फरमाया वलकद अलिमतुम अल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फिस्सब्त, अलबत्ता तहकीक तुम जान चुके हो उन लोगों को, इतदौ मिनकुम, जिन्होंने तुम में से अदावत की हद से बढ़ गए, फिस सब्ती, हफ्ते के दिन के बारे में। फकुलना लहुम, तो हमने उनसे कहा कूनू, हो जाओ, किरादतन, किरदुन की जमा किरादा बंदर, खासीन, रुस्वा, अल्लाह ने उन इंसानों को बंदरों में बदल दिया। फजअलनाहा नकालन लिमा बैना यदैहा, तो हमने इसको सजा बनाया जो उनके सामने थे उसके लिए, वमा खल्फा, और पिछलों के लिए, मतलब जो बाद में आने वाले थे ना उनके लिए भी वो इबरत बन गए और पहले जो उस टाइम मौजूद थे उनके लिए भी इबरत बन गए, ये वो जो हफ्ते वाले दिन ये कारनामा करने वाले थे। लेकिन उनकी ये सजा मुत्तकीन के लिए नसीहत थी। तो याद रखिएगा अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद में जो सजाएं बयान करते हैं ना, अहले तकवा के लिए वो नसीहत होनी चाहिए, वो मौइज़तन लिलमुत्तकीन, उनकी ये सजा बाकियों के लिए एक सजा थी लेकिन मुत्तकीन के लिए वो नसीहत थी। मुत्तकीन ने नसीहत पकड़ी, डर गए कि हम कभी ऐसा नहीं करेंगे। तो हमने कहा था जी आयत नंबर 67 जिसकी बुनियाद पर इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा रखा गया, माशाल्लाह वो आयत करीमा आ चुकी है। वह इद काल मूसा, और जब कहा मूसा अलैहि सलाम ने लिकौम ही अपनी कौम से, इन अल्लाह यअमुरुकुम, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म दे रहे, अंतज़बहु बकरा, के तुम ज़िबा करो एक गाय। कालू, उन लोगों ने कहा, हुआ इस तरह था कि बनी इसराइल के अंदर एक शख्स कत्ल हो गया, वो हजरत मूसा अलैहि सलाम के पास आए और आकर मूसा अलैहि सलाम से ये पूछने लगे
बताइए कि इस शख्स को किसने कत्ल किया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वही के जरिए बताया कि तुम एक गाय को ज़िबा करो और उस गाय के गोश्त का एक टुकड़ा इस मकतूल के जिस्म पर मारो, तो ये उठकर बताएगा इसे किसने कत्ल किया। अब मूसा अलैहि सलाम ने जब उनसे कहा कि तुम एक गाय को ज़िबा करो, कालू, तो उन्होंने कहा अतत्तखिदुना हुजुआ, क्या आप हमारा मजाक बना रहे हैं, ये मजाक कर रहे हैं, हम आपसे पूछ रहे हैं कि कत्ल किसने किया और आप कह रहे हैं गाय ज़िबा करो। काला, मूसा अलैहि सलाम ने कहा आऊदु बिल्ला, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं, वनकूना मिनल जाहिलीन, कि मैं जाहिलों में से हो जाऊं। قال ادع لنا ربك, यहां भी उनकी बेरगमती देखिए, कहने लगे कि अपने रब से दुआ कीजिए, युबयिन लना मा ही, कि वो वाजे करे हमारे लिए कि ये क्या है, ये गाय मा ही, मा ही अलबकरा, मतलब ये गाय क्या है। काला, मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह से पूछा, अल्लाह ने वही के जरिए बताया, काला मूसा अलैहि सलाम ने कहा इन्नहु यकूल, बेशक वो अल्लाह फरमाता है इन्नहा बकरतुन, कि वो एक गाय हो, ला फारिदुन, बूढ़ी ना हो, बड़ी उम्र की ना हो, वला बिकरुन, और छोटी उम्र की भी ना हो, आवानुम बैना दालिका, दरमियानी उम्र की हो, फफअलु मा तुमरून, करो जो तुम्हें हुक्म दिया गया है, बस अब कोई भी दरमियानी उम्र की गाय लेके ज़िबा कर दो। नहीं, क्योंकि सरकश कौन थे, कालू, उन्होंने कहा उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा लोनुहा, नहीं, अल्लाह से दोबारा पुकारिए और अल्लाह से पूछिए कि रंग कैसा होना चाहिए। काला, मूसा अलैहि सलाम ने कहा इन्नहु यकूल, वो अल्लाह फरमाता है कि इन्नहा बकरतुन सफराउ, वो जर्द रंग होना चाहिए, फाकिउ लौनुहा, चमकीले रंग का जर्द हो, चमकीला कलर हो उसका, तसुर्रु नादिरीन, देखने वालों को खुश कर दे, ऐसा कलर हो, ऐसा जाज़बियत वाला कलर हो जो दूसरों को खींचे। काल, उन्होंने कहा उदउ लना रब्बका, अपने रब से दुआ कीजिए, युबय्यिन लना मा ही, कि वो हमें बताए वो गाय कैसी हो, इन्नल बकरा तशाबह अलैना, क्योंकि वो गाय हम पर मुश्तबी हो गई है, वह इन्ना इंशा अल्लाहु लमुहतदून, और बेशक हम अगर अल्लाह ने चाह तो हिदायत पा जाएंगे। ए मूसा, अनकरीब बस हम हिदायत पा जाएंगे, बस हमें पता चले कि वो गाय कैसी हो। अल्लाह अकबर, उम्र पता चल गई, रंग पता चल गया, अभी भी सवाल। तो याद रखिएगा, जितने सवाल करते गए ना वो फंसते गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया कि तुमसे पहली उम्मतों को उनके सवालों ने हलाक किया था, अमल नहीं करना होता था, बस ऐसे ही हीलो हुज्जत के लिए सवाल किया करते थे। तो आप कभी भी उलमाए किराम से ऐसे सवाल ना करें जो हीलो हुज्जत के लिए हो। सवाल बनता है तो इल्म हासिल करने के लिए या उसके मुताबिक अपनी अमली तरबियत करने के लिए सवाल करें, जो आपके फराइज से मुताल्लिक है, इबादात, अहकामात, मुआमलात से मुताल्लिक सवालात है, एक ऐसे सवालात लायानी किस्म के जो ना कभी हुआ ना हो सकते, ऐसे सवालात पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा, ये बनी इसराइल का रवैया था। अब जब तीसरी मरतबा उन्होंने कहा काला, तो हजरत मूसा ने कहा इन्नहु यकूल, बेशक वो अल्लाह फरमा रहा है कि इन्नहा बकरतुन, बेशक वो गाय हो, ला वलूलुन, काम करने वाली ना हो, तुफीरुल अर्दा, जो जमीन को जोतती है, वो जो हल के लिए इस्तेमाल किया जाता है गाय को, वला तस्किल हर्थ, खेती को पानी पिलाने वाली भी ना हो। पुराने वक्तों में वो कुएं से पानी निकालने के लिए जो जानवरों को इस्तेमाल किया जाता है, तो उसमें भी इस्तेमाल करने वाली ना हो, मुसल्लमतन, मुसल्लमतुन, सही सलामत हो, लाश या तफीहा, कोई दाग दबा ना हो। कालू, उन्होंने कहा अल आन जिता बिल हक, ए मूसा, अब लाए हैं ना दुरुस्त बात, अल आन जिता, अब आप लाए हैं बिल हक, हक, अब आप सही बात लाए। तो नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, क्या इससे पहले हक नहीं था जो वो कह रहे थे? ये भी, इससे भी उनकी बद अखलाकी देखिए। फ़ज़बहूहा, उन्होंने उस गाय को ज़िबा किया, वमा कादू यफ़अलून, और वो ऐसा करने वाले थे नहीं, लगता नहीं था अपने सवालात से कि वो ज़िबा करेंगे। वइज़ क़तलतुम नफ़सन, और जब तुमने एक जान को कत्ल किया, एक नफ्स को कत्ल किया, फद्दारअतुम फीहा, तो तुम उसमें इख्तिलाफ करने लगे, वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून, और अल्लाह जाहिर करने वाला था, निकालने वाला था जो तुम छुपा रहे थे। फकुल नद्रिबूहु बिबादिहा, तो हमने कहा मारो इसको इसके बाज पर,
इसके बाज हिस्से को बाज पर मारो। कदालिका युहयिल्लाहुल मौता, इसी तरह अल्लाह जिंदा करता है, जिंदा करेगा अल्लाह मुर्दों को। मतलब ये एक बहुत बड़ी निशानी थी जो उनके अकीदा या आखिरत में मजबूती का बाइस हो सकती थी कि देखो ये एक शख्स मर चुका था, तुम्हारी आंखों के सामने जिंदा हुआ, तो अल्लाह इस तरह से मुर्दों को जिंदा करेगा। अल्लाह ऐसे मुर्दों को जिंदा करता है। वह यूरी कुम आयाती, और वो अल्लाह दिखाते हैं तुम्हें अपनी निशानियां, लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम अकल रखो, ताकि तुम अकल करो। तो क्या तुमने अकल की? नहीं। ثم قست قلوبكم, तुम्हारे दिल सख्त हो गए। तो याद रखिएगा अल्लाह की इतनी निशानियों को देखने के बाद दिल नरम हो जाने चाहिए। ये कुरान मजीद की तिलावत, ये अल्लाह का जिक्र, ये हमारे दिलों की नरमी का बाइस होना चाहिए, सख्ती का बाइस नहीं। क्योंकि बनी इसराइल के लिए ये निशानियां सख्ती का बाइस मान गई थी। ثم قست قلوبكم, फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए, من بعد ذلك, इसके बाद, फही अकल हिजारा, तो ये पत्थर की मानिद हो गए, औ अशद्दु कसवा, या उससे भी सख्त, पत्थर की तरह या पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो गए तुम्हारे दिल। फिर अल्लाह ने बताया कि देखो वह इन मिनल हिजारती, बेशक पत्थरों में से बाज, मीन या बाज की माना में है, पत्थरों में से बाज, लमा ये तफज्जर मिनहुल अनहार, उनके अंदर से नहरें फूटती हैं। बाज पत्थर भी ऐसे हैं कि उन पत्थरों के अंदर से पानी के चश्मे फूट पड़ते हैं। वह इन न मिनहा, और बेशक उनमें से बाज, यानी मिनल हिजारा, पत्थरों में से बाज, लमा या शक्काकु, फट पड़ते हैं, शक हो जाते हैं, फयखरुजु मिनहुल मा, और उससे पानी निकलता है, वह इन न मिनहा, और बेशक उन पत्थरों में से बाज, लमा यह बित मिन खशियतिल्ला, जो अल्लाह की खशियत से गिर पड़ते हैं। अल्लाह अकबर, वमल्लाहु बिगाफिलिन, और नहीं है अल्लाह गाफिल, अम्मा तअमलून, उससे जो तुम करते हो। मतलब पत्थर से भी ज्यादा तुम सख्त हो गए, इतना सख्त तो पत्थर भी नहीं होता, पत्थर के अंदर से भी अल्लाह की खशियत से चश्मे जारी हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। तो अगर हम मोमिन हैं, मुसलमान हैं, तो कभी अल्लाह का जिक्र सुनकर, कुरान की तिलावत सुनकर, कर कर जरूर हमारी आंखों से आंसू जारी होने चाहिए। अल्लाहु अकबर। ये आयत हमें, मतलब हमारे दिलों की नरमी का बाइस होनी चाहिए कि देखो हमारे दिल पत्थर की तरह सख्त ना हो कि पत्थर भी कभी कभी उनसे भी चश्मे जारी हो जाते हैं, और हमारे दिल इतने सख्त हो चुके हैं कि नरमी की तरफ आ ही नहीं रहे, कभी आंखों से एक आंसू नहीं निकला। अपने आप से पूछिए आखिरी मरतबा कब आप रोए थे। अकेला कोई बैठा हुआ हो, उसे अल्लाह का ख्याल आए और उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाए, अल्लाह कल के आमद के दिन उसे अपने अर्श का साया नसीब करेगा। अल्लाह अकबर। अफततमाउना युमिनु लकुम, क्या सहाबाए किराम से कहा जा रहा है, अल्लाह अकबर, कि क्या तुम ये तमा कर रहे हो कि ये तुम्हारे लिए ईमान लाएंगे, ये यहूदों ने सारा ये ईमान लाएंगे, क्या तुम ये तमा रखते हो। وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ, और उनका एक ग्रोह ऐसा भी था, يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللَّهِ, जो अल्लाह के कलाम को सुनता, ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ, फिर वो उसके अंदर तहरीफ कर देता, उसको बदल देता, مِن بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ, उसको अकल समझने के बाद, उसको समझ लेने के बाद उसमें तहरीफ कर लेता, وَهُمْ يَعْلَمُونَ, और वो इल्म रखते थे, इल्म रखने और अकल समझने के बाद उसको बदल डालते। मतलब ए मेरे नबी के सहाबा, देखो ये तो वो लोग हैं जो अल्लाह के, जिन्होंने अल्लाह के कलाम को नहीं बख्शा, अल्लाह के कलाम को बदल डाला, क्या तुम ये समझ लो कि ये तुम्हारे लिए ईमान लाएंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। क्योंकि बाद सहाबा के ना दिल में मतलब एक बड़ी शदीद किस्म की तमा थी कि यार ये यहूदों ने सारा तो अहले किताब है, इनकी तरफ भी नबी रसूल आए, ये तो अपनी किताबों के अंदर हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ चुके, ये ईमान क्यों नहीं ला रहे। ईमान इसलिए नहीं ला रहे कि ये तो कोई वक्त था कि ये अल्लाह की किताब को बदल दिया करते थे, इनसे तुम ईमान की तवक्को कर रहे हो। वइदा लकुल लदीना आमनू, और जब मिलते हैं उनसे जो ईमान लाए, कालू कहते हैं अमन नाम ईमान ले आए,
ईमान वालों से मिलती है तो कहते हैं हम ईमान ले आए, वाइदा खला बादुम इला बादिन, और जब अलग होते हैं इनके बाज बाज की तरफ, कालू कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतहल्लाहु अलैकुम। अच्छा ये जो आयत करीमा ना, इसको समझने के लिए इस वाकी को समझिए। कभी कभार इस तरह होता ना किसी यहूदी के मुंह से ये निकल जाता कि हाँ ये जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये वाली जो निशानी है ना, इसका तज़किरा हमारी किताब में है। अब किसी यहूदी के मुंह से इकरार हो जाता तो जब ये अलग होते ना, खला बादुहुम इला बादिन, यहूद आपस में एक दूसरे से अलग होते, मतलब मिलते, कोई मुसलमान वहां पर ना होता, कालू तो ये कहा क्या कहा करते थे, कहते अतुहद्दिसूनहुम बिमा फतहल्लाहु अलैकुम, क्या तुम इन मुसलमानों को वो बातें बता रहे हो जो अल्लाह ने तुम पर खोली हैं, तुम इनको अपनी किताब की बातें क्यों बता रहे हो, लियुहाज्जूकुम बिही इंदा रब्बिकुम, ताकि ये तुम्हारे रब के हां तुम्हारे सामने बतौर हुज्जत दलील पेश करें कि ए मुसलमान कल कयामत के दिन आकर कह दें कि अल्लाह, ए अल्लाह दुनिया में इन यहूद को पता था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, कुरान के बारे में, सदाकत के बारे में, तो क्यों मुसलमानों के सामने इन बातों का इजहार करते हो। यानी आपने बेवकूफी की इंतहा देखी है। तो मतलब चले मुसलमानों के सामने नहीं करोगे तो क्या अल्लाह को भी नहीं पता कि तुम्हें पता है, अफला ताकिलून, अकल नहीं रखते, यानी कैसी बेवकूफी वाली हरकत कर रहे हो। अल्लाह अकबर, अवला यालमूना, क्या वो नहीं जानते कि अन्नल्लाह यालमू, के अल्लाह जानता है, मा युसिरूना, जो वो छुपा रहे हैं, मा युलिनून, और जो जाहिर कर रहे हैं। क्या उन्हें नहीं पता कि चलो ठीक है मुसलमानों से छुपा लेंगे लेकिन अल्लाह से भी क्या छुपा लेंगे। अल्लाह तो सिर्री पोशीदा और एलानिया हर किसी को जानता है। वमीन हम उम्मी यूना, अच्छा अब यहूदों ने सारा के ना बाज ग्रोहों का तज़किरा हो रहा है, वमीन हम और उनमें से बाज उम्मी यूना अनपढ़ है, ला यालमून अल-किताब इल्ला मानिया, नहीं इल्म रखते किताब का मगर ख्वाहिशात, यानी उनके लिए किताब सिर्फ उनकी ख्वाहिशात का नाम है। वह इन हम इल्ला यदुन्नून, और नहीं है वो मगर गुमान कर रहे हैं। ये एक ग्रोह है जो जोहला का ग्रोह, जिनके पास इल्म ही नहीं है उनकी किताब का। एक और ग्रोह है फवैलुल्लज़ीन यक्तुबून अल-किताब बियदीहिम, हलाकत है उन लोगों के लिए जो लिखते हैं किताब को अपने हाथों से, ثُمَّ يَقُولُونَ, फिर कहते हैं हाज़ा मिन عِنْدِ اللَّهِ, ये अल्लाह की तरफ से है, लियश्तरू बिही ثَمَنًا قَلِيلًا, ताकि उसे मामूली दामों में बेच डालें। क्या मतलब, मतलब उस किताब के अंदर तब्दीली करके मामूली सा दुनियावी फायदा हासिल कर लें। فَوَيْلٌ لَّهُمْ, हलाकत है उनके लिए, मिम्मा कतबत अयदीहिम, उससे जो उनके हाथों ने लिखा, وَوَيْلٌ لَّهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ, और हलाकत है उनके लिए उससे जो वो कमाते हैं, यकसिबून कस्ब, कमाई यहां कमाने से मुराद मतलब अमल है। कुरान मजीद में यकसिबून का फेल इस्तेमाल होता है अमल के लिए, ये नहीं कि उनका रोजी कमाना, मतलब ये कि उनकी जो कमाइयां हैं, उनके जो करतूत हैं, उनके हाथों की कमाइयां, जिस तरह आप उर्दू में भी हम कह देते हैं जी उसकी अपनी कमाई उसके सामने आ गई, मतलब उसके अपने अमाल उसके सामने आ गए, तो ये मतलब है कि उनकी जो ये हाथों की कमाई थी ना, यही इसके सबब उनके लिए हलाकत है। अल्लाह अकबर। वकालू, अब यहां पर यहूद का एक उनकी जो गलत फहमी या खुशफहमी आप उसे कह सकते हैं, वो बयान हो रही है। वकालू, और उन्होंने कहा लन तमस्सना नारु, हरगिज नहीं छुएगी हमें आग, इल्ला याम मादूदा, मगर गिनती के चंद दिन, बस जी हमें तो आग चंद दिन पहुंचेगी। कुल कह दीजिए अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदा, क्या तुमने अल्लाह से कोई वादा किया है, अहद किया है, अल्लाह से कोई एग्रीमेंट हुआ है कि तुम्हें चंद दिन तुम आग में जाओगे उसके बाद तुम आग में नहीं रहोगे। अगर तो एग्रीमेंट हुए ना, अहद है ना, फले युखलिफ अल्लाहु अहदहु, तो अल्लाह हरगिज खिलाफ नहीं करेगा अपने अहद के। अब दूसरी बात यह है कि अहद नहीं हुआ, जाहिर बात है कोई ऐसा अहद नहीं अल्लाह ने उनसे किया कि तुम आग में नहीं जाओगे, तो फिर अल्लाह ने फरमाया अम तकूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून, या तुम अल्लाह के बारे में वो बातें कर रहे हो जिसका तुम इल्म नहीं रखते, भला क्यों नहीं, मन कसब सय्यतन, जिसने गुनाह कमाए, व अहातत बिही खतीअतु, और उसकी गलतियों ने उसको घेर लिया, फौलाइका असहाबुन नार, तो ये आग वाले हैं, हुम फिया खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। वल्ल, अब देखे ना जहां पर
अहले कुफर का तस्किरा आया तो वहीं पर अहले ईमान का तस्किरा है, अहले जन्नत का तस्किरा है। ये है आग वाले, वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात, और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए, उलाइका असहाबुल जन्ना, ये हैं जन्नत वाले, हुम फिया खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। वह इज अखदना मीसाक बनी इसराइल, बनी इसराइल से एक और अहद अल्लाह ने लिया, हमने उनसे एक अहद लिया, मीसाक कहते हैं पुख्ता वादे को। अच्छा, आयत 83 में जिस अहद का तज़किरा है ना, ये तमाम के तमाम काम हमारी शरीयत के अंदर भी मशरू है, हमने भी करने हैं। इसलिए गौर से देखिए क्या अहद था, ला तअबुदूना इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करोगे। वबिल वालिदैन एहसान, वालदैन के साथ एहसान, अच्छा सलूक करोगे। वदिल कुर्बा, करीबी रिश्तेदारों के साथ एहसान करोगे। वल यतामा, यतीमों के साथ एहसान करोगे। वल मसाकीन, मसाकीन के साथ एहसान करोगे। वकूलु लिन्नासि हुस्ना, लोगों से अच्छी बात कहोगे। व अकीम उस्सलात, और नमाज को कायम करो। व आतु ज़कात, और ज़कात को दो। आठ अहद अल्लाह ने उनसे लिए, तो फिर हुआ क्या, क्या वो इस अहद पे पूरा उतरे? अल्लाह ने फरमाया नहीं, थुम्मा तवल्लैतुम, फिर तुम फिर गए, इल्ला कलील मिनकुम, मगर तुम्हारे थोड़े थोड़े से बंदे थे जो कायम रहे, और अक्सरियत फिर गई इस अहद से। वह अंतुम मुअरिदून, और तुम एराज करने वाले थे, तुम एराज करने वाले थे, तुम फिर गए इस अल्लाह के अहद से, तुमने इसमें से अक्सर काम या सारे काम तुम्हारी अक्सरियत ने नहीं किए। सफर नंबर 12 की तरफ चलते हैं। वह इज अखद नामीसाकुम, और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता अहद, क्या अहद था जी? अहद ये था कि ला तस्फिकून दिमा अकुम, तुम अपने खून नहीं बहाओगे, आपस में एक दूसरे को कत्ल नहीं करोगे। वला तुखरिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम, और अपने आप को अपने घरों से नहीं निकालोगे। क्या मतलब? मतलब आपस में एक दूसरे पर जुल्म करते हुए एक दूसरे को घरों से नहीं निकालोगे। ثم اقررتم, फिर तुमने इकरार किया कि ठीक है अल्लाह, हम खून भी नहीं बहाएंगे और हम घरों से भी एक दूसरे को नहीं निकालेंगे। वह अंतुम तशदुन, और तुम इस पर गवाह थे। ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم, फिर तुम वही हो कि कत्ल करने लगे अपने आप को, एक दूसरे को कत्ल भी करने लगे आपस में, फिर अहद को तुमने तोड़ दिया। वतुख्रिजून फरीकम मिनकुम मिन दियारिकुम, और एक ग्रोह को तुम आपस में घरों में भी निकालने लगे। वतुख्रिजून, और तुम निकालने लगे, फरीकम मिनकुम, तुम में से एक ग्रोह को, मिन दियारिहिम, उनके घरों से। तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मि वल उदवान, तुम गालिब आने लगे उन पर गुनाह और दुश्मनी के साथ। वइन यातूकुम उसारा, और अगर वो तुम्हारे पास आए ना कैदी बनकर, तुफा दो हम, तो तुम फिदिया देकर उन्हें छुड़ाते हो। अच्छा, इस आयत को भी ना समझने के लिए समझिए बैकग्राउंड क्या है, समझिए। वो ये है कि यहूदो नसारा के मुख्तलिफ कबाइल का, मुख्तलिफ अरब के कबाइल्स के साथ मिसाक थे, मुआहिदे थे। अब कभी ऐसा होता कि जब कबीले आपस में लड़ पड़ते और मुखालिफ कबीले का कोई यहूदी कैदी बनकर आ जाता, तो ये कहते बड़ा सवाब का काम है जी, फिदिया देकर इस यहूदी को छुड़ा लो। अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर वो कैदी बनकर तुम्हारे पास आते तो तुम फिदिया देकर उनको छुड़ाते, मतलब ये नेकी तुम्हें बड़ी पसंद है कैदियों को आजाद कराने वाली। तो वहुवा मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम, हालांकि तुम पर तो उनका निकालना ही हराम किया गया था। अल्लाह के बंदो, पहले लड़ाई करते हो, हालांकि तुम पर तो लड़ाई करना ही हराम था। ये क्या बात हुई कि लड़ाई जायज हो गई और उसके बाद जब कैदी आए तो सवाब समझकर उन्हें छुड़ाना शुरू हो गए, हालांकि तुम्हें चाहिए था वो कैदी बनते ही ना, तुम लड़ते ही ना, एक दूसरों को घरों से निकालते ही ना। अफतुमिनून बिबादिल किताब, बाज किताब पर तुम ईमान रखते हो। व तकफुरून बिबाद, और बाज का कुफर कर देते हो, मतलब ये कैसा तुम्हारा ईमान है, बाज किताब पर ईमान है और बाज का कुफर है। फमा जजा उमैया फालू ज़ालिका मिनकुम, तो इल्ला से पहले अगर माँ आ जाए ना, तो वो नहीं के माना में होता है, तो नहीं है बदला उसका जो करेगा ये, मिनकुम तुम में से, तुम में से जिसने ये काम किया ना उसका बदला नहीं है। इल्ला मगर खिज़्युन फिल हयाति दुनिया, दुनिया की जिंदगी में रुसवाई है। व योम क़ियामती युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, और क़ियामत के दिन उन्हें लौटाया जाएगा शदीद अज़ाब की तरफ। वमल्लाहु बिगाफिलिन,
और नहीं है अल्लाह गाफिल अम्मा तअमलून उससे जो तुम अमल करते हो, जो तुम काम करते हो ना, अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। अल्लाहु अकबर। मतलब ये इतनी बड़ी तंबीह है ना, एक रिमाइंडर है मेरी और आपके लिए, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। कोई भी गुनाह करते हुए ना इस आयत को ऐसे हो जाए जैसे हमारी आंखों के सामने लिखी हुई है, अल्लाह तुम्हारे अमाल से गाफिल नहीं है। उलाइकल्लज़ीन अश्तरवुल हयातद दुनिया बिल आखिरा, ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की जिंदगी को खरीद लिया आखिरत के बदले में। चाहिए तो ये था कि आखिरत को खरीदते, ऐसे अमाल करते जो उन्हें आखिरत में फायदा देने, लेकिन इन्होंने सबको दुनिया समझा, दुनिया को खरीद लिया आखरत के बदले में। तो अब इनकी सजा क्या है? फला युखफ्फफु अन्हुमुल अज़ाबु, कम नहीं किया जाएगा इनसे अजाब को। वला हुम युनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी, ना उनकी मदद की जाएगी, ना उनसे अजाब कम किया जाएगा। अल्लाह ने फरमाया वलकद आतैना मूसा अल-किताबा, और अलबत्ता तहकीक हमने दी मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, वक़फ़ैना मिन बादिही बिर्रुसुल, और हमने उनके बाद कई रसूल भेजे, मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हमने कई रसूल भेजे, व आतैना ईसा बिन मरियम अल-बय्यिनात, और ईसा बिन मरियम को दी हमने वाज़ेह निशानियां, व अय्यदनाहु बिरूहिल क़ुदुस, और रूहुल क़ुदुस के साथ हमने उनकी तायीद की, अल्लाह ने फरिश्ते के जरिए उनकी तायीद की, रूहुल क़ुदुस के साथ, जिब्रील अमीन के साथ अल्लाह ने उनकी तायीद की। अफ़कुल्लमा जाअकुम रसूलुन, तो जब कभी भी आए तुम्हारे पास रसूल या लाए, याद रखिएगा जा का मतलब होता है आना, लेकिन जा के बाद अगर आपको बा दिखाई देने दो, इसका मतलब आना नहीं होता, लाना होता है। ठीक है, ये रूल हमेशा याद रखिए। तो देखिए जा के बाद आ रहा है बीमा लाता हुआ, तो मतलब क्या हो जाएगा? लाए, जब कभी लाए तुम्हारे पास रसूल उस चीज को जो लाता हुआ अनफुसुकुम, जो तुम्हारी नफ्सें जिसको पसंद नहीं करती थी, मतलब रसूल कोई ऐसा हुक्म लेकर आए ना जो तुम पसंद नहीं करते थे, इस तकबर तुम तकबर करने लगे, फरीकन कज़्ज़ब, तुम रसूलों के एक ग्रोह को तुमने जुटला दिया, उसका इनकार कर दिया, व फरीकन तख्तलून, और एक ग्रोह को तुम कत्ल करने लगे, ये क्या किया तुमने? तो याद रखिएगा ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी इसमें नसीहत है कि हम भी कहीं ऐसे ना हो जाए कि शरीयत की जो बातें हमारी तबीयत के मुआफिक है हमें बड़ी अच्छी लगती हैं, और जो बातें हमारी तबीयत के मुखालिफ हैं हम कभी उनकी तरफ नाम नहीं लेते उनकी तरफ आने का। ये बनी इसराइल का रवैया था, अपनी मर्जी के दीन पर अमल किया करते थे। वकालू, और उन्होंने कहा, कुलूबुना गुल्फ, हमारे दिलों पर पर्दा है। कहने लगे जी हमारे दिलों पर तो पर्दा है, अल्लाह ने फरमाया नहीं पर्दा नहीं है, बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम, अल्लाह ने उन पर लानत भेजी है, बास सबब के माना में है, बिकुफर, उनके कुफर के सबब, उनके कुफर की वजह से अल्लाह की लानत है उन पर, फकलीलम्मा युमिनून, तो बहुत थोड़ा है जो वो ईमान लाते हैं, बोले बहुत थोड़ा है जो वो ईमान लाते हैं, मतलब ये अपनी मर्जी की बातों पर ईमान लाते हैं ना, तो ये तो बहुत थोड़ा ईमान है, बहुत थोड़ी शरीयत पर ईमान है। सफर नंबर 13 की तरफ चलते हैं। आज इंशाल्लाह हम बनी इसराइल का तज़किरा पूरा पढ़ते हैं और कोशिश करेंगे जहाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा शुरू हो रहा है वहाँ से फिर इंशाल्लाह हम आने वाले सेशन में पढ़ेंगे अल्लाह की तौफीक से। चूँकि आपके ही में आज सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा का तारुफ भी था और पहला सेशन भी था, चंद मिनट्स आज ऊपर हम इंशाल्लाह कुछ लेंगे ताकि हमारा ये सबक मुकम्मल हो। अल्लाहु अकबर। वलम्मा जाअहुम किताबुन मिन इंदिल्लाही, और जब आई उनके पास किताब अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाली, लिमा माहुम उसकी जो उनके पास है, वकानु मिन कबलू, और वो इससे पहले थे, यस्तफ्तिहूना फता तलब करते, अलल्लज़ीन काफरून, लोगों पर जिन्होंने कुफर किया। आयत को समझिए, यहूद के ये जो कबाइल थे ना मदीना मुनवरा के अंदर, बनू कैनुका, बनू कुरैदा, बनू नदीर, ये ओस और खजरज को कहा करते हैं कि वो जो आखिरी नबी रसूल आने वाला है ना उसका जमाना तकरीबन पूरा हो चुका है, बस इस जमाने के अंदर वो आने वाला है, हम उस आखिरी नबी और रसूल पर ईमान लाकर इस जमीन से कुफर का खात्मा करेंगे। ये उसकी तरफ इशारा है कि तुम इससे पहले काफिरों को ये कहते थे कि उस रसूल के साथ हम तुम पर गालिब आएंगे। फलम्मा जाअहुम, पस जब आया उनके पास, मा अराफू, जिसको उन्होंने पहचान लिया, कफर उ भी, तो उन्होंने इसको कुफर कर दिया, इनकार कर बैठे तुम,
فَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ، تو لعنت ہو اللہ کی کافروں پر. بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، کتنا ہی برا سودا کیا انہوں نے اپنی جانوں کا. اَن يَكْفُرُوا، کہ کفر کر ڈالا. بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اس پر جو اللہ نے نازل کیا تھا. بَغْيًا، سرکشی کرتے ہوئے. يُنَزِّلُ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ، کہ اللہ نازل کرتے ہیں اپنے فضل سے. عَلَى مَن يَشَا، جس پر چاہتے ہیں. مِنْ عِبَادِهِ، اپنے بندوں میں سے. ہوا اس طرح تھا، یہود کو یہ حسد تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل میں سے کیوں نہیں ہے، یعقوب علیہ السلام کی اولاد، کیونکہ حضرت یعقوب بیٹے تھے حضرت اسحاق کے. ان کو یہ حسد تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسحاق حضرت یعقوب کی اولاد سے کیوں نہیں ہے، حضرت ابراہیم کے دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل کی اولاد سے کیوں آ گئے ہیں جو مکہ کے اندر تھے. یہ حسد تھا ان کو. تو کیا تمہیں اس چیز پر تم سرکش ہو گئے ہو کہ اللہ رب العزت اپنے فضل سے جس پر جو چاہتے ہیں اتارتے ہیں، اللہ رب العزت اپنی رسالت کے لیے جس کو چن لے. فباؤ بغضب علی غضب، غصے پر غصے سے وہ لوٹے، مطلب ان پر اللہ کا غضب در غضب نازل ہوا. وللکافرین عذاب مہین، اور کافروں کے لیے رسوا کن عذاب ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا، اور جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ، بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، جو اللہ نے نازل کیا. قالو، کہتے ہیں، نُؤْمِنُوا، ہم ایمان لائے. بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، جو ہم پر اتارا گیا ہے. جب ہے کوئی بھی صحابہ میں سے جا کر ان کو کہتا نا، یہود کو، کہ تم تو ایمان لے آؤ، اللہ کی کتاب ہے قرآن مجید، تو کہتے بالکل جی، اللہ کے نازل کردہ پر ہم ایمان لائے ہیں. نُؤْمِنُوا بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا، جو ہماری طرف اتارا گیا ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں. وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، اور جو کچھ اس کے پیچھے تھا نا، وہ اس کا انکار کر دیتے، کفر کر دیتے. وَهُوَ الْحَقُّ، حالانکہ وہ حق تھا، وہ سچ تھا. مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، تصدیق کرنے والا تھا اس کی جو ان کے پاس ہے. کیا مطلب؟ مطلب قرآن مجید ان کی کتابوں کی تصدیق کرنے والی کتاب تھی. قل، کہہ دیجئے، چلو ٹھیک ہے، تم اللہ کے نازل کردہ پر ایمان لائے، تم اپنی تورات پر ایمان لاؤ، ٹھیک ہے. قل، کہہ دیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیجئے، فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ مِن قَبْلِ، کیوں تم قتل کرتے رہے اللہ کے نبیوں کو اس سے پہلے. ان کن تم مومنین، اگر تم مومن ہو. مطلب یہ کیسا ایمان ہے کہ تم کہتے ہو جی ہم اللہ کے نازل کردہ پر ایمان لائے، اور کام تم کرتے ہو اللہ کے انبیاء کی سرکشی اور ان کو قتل کرنے کا. تو یہ ایمان ہے کیا تمہارا اپنی کتابوں پر؟ اللہ اکبر. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ، اور موسیٰ علیہ السلام لائے تمہارے پاس واضح نشانیاں. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ، پھر تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا اس کے بعد، نشانیوں کو دیکھنے کے بعد. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، اور تم ظلم کرنے والے تھے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ، اور جب ہم نے تم سے عہد لیا. وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، وہی جو پیچھے ہم پڑھ کر آئے ہیں، اور ہم نے تم پر طور کو بلند کیا. خذوا ما آتیناکم بقوت واسمعوا، مضبوطی سے تھام لو، پکڑ لو قوت سے اور سنو. قالو، انہوں نے کہا، سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی. واشربوا، اور وہ پلا دیے گئے. فی قلوبہم العجلہ، اپنے دلوں میں بچڑے کی محبت. مطلب جس طرح پانی انسان کے جسم میں رچ جاتا ہے نا، تو ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت کو رچا دیا گیا. باسبب کے معنی میں، بکفرہم، ان کے کفر کے سبب. قل، کہہ دیجئے، بئس ما یأمرکم بہ ایمانکم، بہت برا ہے جو تمہارا ایمان تمہیں حکم دے رہا ہے. مطلب یہ تمہارا ایمان ہے، تو اگر تمہارا ایمان تمہیں ان کاموں کا حکم دے رہا ہے، پھر تو تمہارا ایمان تمہیں بہت بری چیزوں کا حکم دے رہا ہے. ان کن تم مؤمنین، اگر تم مومن ہو. قل، کہہ دیجئے، ان کانت لکم الدار الاخرۃ عند اللہ خالصۃ، اگر ہے تمہارے لیے آخرت کا گھر اللہ کے ہاں خالص. من دون الناس، باقی لوگوں سے. فتمنوا الموت، تو ٹھیک ہے پھر موت کی تمنا کرو. مطلب تم یہ کہتے ہو نا کہ جنت ہمارے لیے ہے. یہود و نصارہ یہ کہتے تھے کہ جنت ہمارے لیے ہے. اللہ نے باقی تمام مخلوقات کو انسانوں کے شمول ہماری خدمت کے لیے پیدا کیا ہے، اور جنت اصل میں ہمارے لیے ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اگر تم کہتے ہو جنت تمہارے لیے ہے، فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، تو تم موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو. پھر دنیا میں کیا کر رہے ہو؟ پھر جاؤ جنت میں اگر جنت ہے تمہارے لیے. اللہ نے فرمایا، ولن يتمنوه ابدا، ہرگز وہ اس کی تمنا نہیں کریں گے، کبھی بھی نہیں.
बिमा कद्दमत अईदीहिम, जो उनके हाथों ने आगे भेजा उसके सबब, मतलब उनके करतूत ऐसे हैं कि वो कभी भी मौत की तमन्ना नहीं करेंगे। वल्लाहु आलिमुम बिज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह जालिमों का इल्म रखता है, जालिमों को अल्लाह जानने वाला है। वला तजिदन्नहुम, और अलबत्ता आप उन्हें जरूर पाएंगे। मतलब ये यहूद, आप क्या समझते हैं क्या ये जन्नत इनके लिए है, दावा करते हैं तो ये मौत की तमन्ना करते रहे? नहीं, आप उन्हें पाएंगे लोगों में सबसे ज्यादा हरीस, आला हयात, इन जिंदगी पर, ये जिंदगी के बड़े लालची हैं, ये किधर मौत की तमन्ना करते हैं। वह मिनल लदीन अशरकू, और उन लोगों से जिन्होंने शिर्क किया, यवद्दु अहदुहुम, इनमें से एक चाहता है, ख्वाहिश करता है, लौ युअम्मरु अल्फसना, काश के उसको उम्र दी जाती 1000 साल, वह मा हुआ भी मुज़हज़िहिही मिनल अज़ाब, और नहीं थी वो उसको बचाने वाली अजाब से, मरा के उसको उम्र दी जाए। मतलब ये किधर मौत की तमन्ना करेंगे, इनकी ख्वाहिश तो ये है कि इन्हें 1000 साल की उम्र दे दी जाए। तो चलें, अगर 1000 साल की उम्र दे दी जाए तो क्या ये 1000 साल की उम्र इन्हें मौत से बचा देगी? नहीं, 1000 साल की उम्र के बाद भी तो मरना ही है। वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून, और अल्लाह देखने वाला है जो ये अमल करते हैं। अब यहूद जिब्रील अमीन से हसद करते थे, दुश्मन थे, क्यों? कहते थे ये फरिश्ता जो है ना, ये हमारी हमेशा मुखालफत ही करता है। मूसा अली सलाम के बाद ये हजरत ईसा के पास भी आ गया वही लेकर, और अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी आ गया वही लेकर। तो नाउज़ बिल्ला, अल्लाह के बारे में तो कोई ऐसी बात कर नहीं सकते थे, हालांकि इतने बेवकूफ है जिब्रील अमीन के अपनी मर्जी से आते हैं, वो तो अल्लाह के हुक्म से आते हैं। तो असल में तुम्हारी दुश्मनी किससे है, अल्लाह से या जिब्रील से? कुल कह दीजिए, मन काना अदुवल जिब्रील, जो कोई दुश्मन होगा जिब्रील का, फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाह, तो बेशक उन्होंने नाजिल किया आपके कल्बे अथर पर, आपके दिल पर, अल्लाह के हुक्म से। कोई अपने पास से तो उन्होंने नहीं नाजिल किया, वो तो अल्लाह के हुक्म से लाते हैं। मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैही, जो तस्दीक करने वाला है उससे पहली किताबों की, कुरान मजीद पहली किताबों की तस्दीक करने वाला है। वह हुदा व बुशरा लिल मुमिनीन, और हिदायत और खुशखबरी है मोमिनों के लिए। मन काना अदुवल लिल्लाहि व मलाइकती, जो कोई दुश्मन हुआ अल्लाह का और उसके फरिश्तों का, व रुसुलि और उसके रसूलों का, व जिब्रील और जिब्रील का, व मीकाल और मीकाल का, फइन्न अल्लाहा अदुवुल लिल काफिरीन, तो अल्लाह ऐसे काफिरों का दुश्मन है। जो अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान रखने की बजाय फरिश्तों से हसद और दुश्मनी करेगा, तो फिर इसका मतलब है अल्लाह उसका दुश्मन है। वलकद अंज़लना इलैका आयातुन बय्यिनात, और अलबत्ता तहकीक हमने उतारी आपकी तरफ वाज़े निशानियां। वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून, और नहीं इनकार करते इन निशानियों का मगर फासिक, गुनागार फासिक लोग ही अल्लाह की निशानियों का इनकार कर सकते हैं। अवकुल्लमा आहदु अहदन, जब कभी भी उन्होंने कोई अहद किया, नबदहु फरीकु मिनहुम, तो उनके एक ग्रोह ने उसको फेंक दिया, पसे पुश डाल दिया। बल अक्सरहुम ला युमिनून, बल्कि उनके अक्सर ईमान नहीं लाते थे। पहले अहद करते अल्लाह के साथ हम आइंदा ये नहीं करेंगे, फिर उस अहद को एक ग्रोह उठता और तोड़ डालता। तो हमें उम्मत मोहम्मदिया के लोगों को ये चाहिए कि हम ईमान में दाखिल होकर, जो अल्लाह के साथ हमने अहद किए अरकान इस्लाम के, ईमान के, कुरान पर ईमान रखने के, हम उसका हक अदा करें, वरना हम भी बनी इसराइल की तरह अहद तोड़ने वाले हो जाएंगे। वलम्मा जाअहुम रसूलुम मिन इंदिल्लाह, और जब आए उनके पास अल्लाह के रसूल, या रसूल आए अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिकुल लिमा माअहुम, वो तस्दीक करने वाले हैं जो उनके पास है, मतलब उनकी किताबों की तस्दीक करने वाले हैं। नबद फरीकुम मिनल्लज़ीन उतुल किताबा, तो एक ग्रोह ने फेंक दिया उनमें से जिन्हें किताब दी गई, यानी अहले किताब के एक ग्रोह ने फेंक दिया उस अहद को, किताब अल्लाही, अल्लाह की किताब को, वरा ज़ुहूरिहिम, पेटों, अपनी पीठों के पीछे, पसे पुश डाल दिया, मतलब नजरअंदाज कर दिया अल्लाह के अहद को। अन्नहुम ला यालमून, गोया के वो जानते ही नहीं, गोया के वो इल्म ही नहीं रखते।
अल्लाह अकबर। वत्तबाउ बनी इसराइल का एक और गनोना, यानी देखिए यहां तक जो बनी इसराइल के आयत नंबर 101 तक जो बनी इसराइल के जुर्म बयान हुए ना, अगर आप उनका खुलासा बयान करना चाहें, अल्लाह के अहद को तोड़ना, अंबिया की नाफरमानी करना, अंबिया को कत्ल कर देना, अंबिया से दुश्मनी रखना, अल्लाह के फरिश्तों से दुश्मनी रखना, अब एक और उनकी मुआशरती अखलाकी बुराई, और वो बुराई थी जादू के अंदर वाकई हो जाना। वत्तबाऊ और वो इत्तिबा करते थे, मा तत्लु शयातीन जो शयातीन पढ़ते थे, आला मुल्क सुलेमान सुलेमान अली सलाम की बादशाहत पर। अच्छा हुआ इस तरह, सुलेमान अलैहि सलाम के दौर में जब जादू बहुत ज्यादा आम हो गया ना, तो उन्होंने वो जो अंतर मंतर की वो जितनी जादू की किताबें थी उन सबको जमा किया, और जमा करने के बाद किसी नामालूम जगह पर उनको छुपा दिया या जाया करवा दिया। तो नाउज बिल्ला इन गुमराह किस्म के लोगों ने, बनी इसराइल ने ये अफवाह फैला दी कि ये जो सुलेमान अलैहि सलाम की कुव्वत है ना, असल में ये उस जादू के बलबूते पर है। अल्लाह ने फरमाया वमा कफरा सुलेमान, सुलेमान अलैहि सलाम ने तो कुफर नहीं किया, यानी वो अल्लाह के नबी रसूल है, नाउज़ बिल्ला क्या वो ये कुफरिया काम कर सकते हैं। वलकिन शयातीन कफरू, लेकिन शयातीन ने कुफर किया। युअल्लिमूना नास सिहर, वो लोगों को जादू सिखाते थे, तो जादू का सीखना सिखाना पता चला कुफरिया अमल है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया सुलेमान अलैहि सलाम ने कुफर नहीं किया था। वमा उन्ज़िला अलल मलकैन, और जो उतारा गया दो फरिश्तों पर, बिबाबिला बाबिल नामी जगह पर, दो फरिश्ते कौन से थे, हारूत व मारूत। वमा युअल्लिमान मिन अहदिन, और वो किसी को भी नहीं सिखाते थे, हत्ता यकूला यहां तक के वो दोनों कहें इन्नमा नहनु फितना, हम आजमाइश है। वो फरिश्ते ये कहा करते थे कि देखो हमें तुम्हें आजमाने के लिए भेजा गया है, हमें तुम्हारी आजमाइश के लिए भेजा गया है, फला तकफुर कुफर मत करो, अल्लाह ने हमें तुम्हारे इम्तिहान के लिए भेजा है, कुफर मत करो। तो देखिए ना, आप इस पे ताज्जुब कर सकते हैं कि फरिश्ते उनको मना भी कर रहे हैं कि हम तुम्हारी आजमाइश है, इम्तिहान है, और उसके बावजूद वो कर रहे हैं। फयतअल्लमूना मिन्हुमा, वो उन दोनों से सीखते थे। तो आज कितनी ऐसी बुराइयां हैं जो हमें वाज़े तौर पर पता है कि हमारे लिए फितने आजमाइश है, लेकिन बाज़ औक़ात कुछ इंसान उसमें वाकई हो जाते हैं। फ़यतअल्लमूना मिन्हुमा, वो उन दोनों से सीखते थे क्या, मा युफ़र्रिकून बिही बैनल मरी वज़ौजी, जिसके जरिए वो अलहदगी डालते, तफरीक डालते बंदे और उसकी बीवी के दरमियान। आपको पता है ना, शैतान के कामों में जो उसके बड़े शैतान इब्लीस के यहां सबसे पसंदीदा काम है ना, वो ये है मियां बीवी के दरमियान जुदाई डाल देना। तो वो बनी इसराइल जादू के बल बोते पर जोड़ों के दरमियान, मियां बीवी के दरमियान अलहदगी डाल देते। वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन, और नहीं थे वो नुकसान पहुंचाने वाले भी उस जादू के जरिए मिन अहदिन, किसी एक को इल्ला बिदनिल्ला, मगर अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह के हुक्म के बगैर तो जादू भी असर नहीं करता, जादू एक आजमाइश है और उसके अंदर तासीर भी अल्लाह के हुक्म से ही है। अल्लाह अकबर। वह यतअल्लमूना, और वो सीखते थे, मा यदुर्रहुम, जो उन्हें नुकसान देता, वला यनफअहुम, और उन्हें फायदा ना देता, वलकद अलिमू, और उन्हें अच्छी तरह से पता था, लमन इश्तराहू, जिसने ये काम किया, मा लहू फिल आखिरत मिन खलाक, उसका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, खलाक कोई हिस्सा। वला बिसा मा शरौ बिही अनफुसहुम, और कितना ही बुरा सौदा किया उनकी जानों ने, यानी कितना बुरा सौदा किया, दुनियावी फायदे के पीछे इन कुफरिया कामों में पड़ गए। लौ कानु यालमून, काश के वो जानते, वलौ अन्नहुम आमनू, और अगर वो ईमान लाते, वत्तकौ, और डर जाते, तकवा इख्तियार करते, लमसूबतुम मिन इंदिल्लाही खैर, तो अल्लाह के पास से खैर का अजर पाते। लौ कानु यालमून, काश के वो जानते, काश के वो जानते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूलू राइना। अच्छा यहां पर एक बात कही जा रही है, और वो बात ये है कि ए ईमान वालो ना कहो राइना। अच्छा हुआ इस तरह, राइना ये जो लफ्ज लिखा मैंने पहली लाइन के आखिर में, राइना इसका मतलब है तवज्जो हमारी तरफ कीजिए। तो बाज़ औक़ात सहाबा-ए-किराम
मदीने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया करते कि राइना, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ भी मुतवज्जे हो, ये हमने भी सवाल करने हैं, हमारी तरफ भी देखिए। यहूद क्या कहते? यहूद आइन के बाद मद्दा करते, यहूद कहते राइना। अगर आप आइन को थोड़ा खींचेंगे, मद्दा करेंगे, तो इसका मतलब हो जाएगा हमारे चरवाहे, नाउज बिल्ला। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी किया करते कि वो ये कहा करते कि राइना, तो अल्लाह ने ईमान वालों को मना कर दिया कि ये तुम राइना का लफ्ज इस्तेमाल ना करो, मतलब ऐसे लफ्ज जिनके अंदर कोई शको शुबा है और फिर यहूद भी इस्तेमाल करते हैं, तो तुम ऐसे लफ्ज ना इस्तेमाल करो। ए ईमान वालो, राइना मत कहो। वकूल उन्ज़ुरना, और ये कह दो उन्ज़ुरना, हमें देखिए। वस्मऊ, और सुनो। वलिल काफिरीन अज़ाबुन अलीम, और काफिरों के लिए दर्दनाक अज़ाब है। तो याद रखिएगा, ऐसे अल्फाज या ऐसी चीजें जो इंसान को, मतलब वो वाज़े तौर पर गुनाह नहीं है लेकिन गुनाह तक ले जाने वाली है, तो उनसे भी बचा जाए। मा यवद्दुल लदीना कफरु मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन, नहीं चाहते अहले किताब में से काफिर और ना मुशरिक, युनज़्ज़ल अलैकुम मिन खैर मिन रब्बिकुम, के तुम पर तुम्हारे रब की तरफ से कोई खैर उतरे। ये यहूद या काफिर नहीं चाहते कि तुम्हें कोई खैर पहुंचे, हालांकि अल्लाह ने फरमाया वल्लाहु यख्तसु बिरहमतिही मन यशा, अल्लाह खास करते हैं अपनी रहमत के साथ जिसको चाहता है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, और अल्लाह फजल अजीम वाला है, अल्लाह बड़े अजीम फजल वाला है। मा ननसख मिन आयतिन औ नुंसिहा, हम जिस आयत को भी नसख करते हैं या उसको भुला देते हैं, नअति बिखैरिन मिन्हा, उसे बेहतर लेकर आते हैं। औ मिस्लिहा, या उसकी मानिंद। याद रखिएगा, कुरान मजीद के अंदर कुछ आयात ऐसी हैं जो पहले थीं और फिर बाद में नहीं थीं, उनको मनसूख कर दिया गया। कुछ आयात की तिलावत मनसूख कर दी गई, कुछ आयात की तिलावत बाकी है, उनका हुक्म मनसूख कर दिया गया। ऐसे ही है जी, कुछ आयात का हुक्म बाकी है शरीयत में, तिलावत नहीं है हमारी किताब में। तीन तरह की है आयात है, नसक के अंदर तीन तरह की आयात है। तो अल्लाह ने फरमाया कि हम जिस आयत को भी मनसूख करते हैं ना, असल में यहूद को ये चीज, मतलब उन्हें उन्हें दीन इस्लाम पर कोई एतराज करना था, तो वो ये कहने लगे ये कैसी शरीयत है आपकी, ये कैसी किताब है कि आज एक हुक्म दिया जाता है और फिर कल उस हुक्म को बदल दिया जाता है, कोई और आयत करीमा आ जाती है। तो अल्लाह ने फरमाया हम जिस आयत को मनसूख करते हैं या बुला देते हैं, हम उससे बेहतर लेकर आते हैं। ओ मिथलिया, या उसकी मानिद लेकर आते हैं। अलम तालम, कि आपने नहीं जाना, अन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है। अगर अल्लाह चाहे तो ना भी मनसूख हो, लेकिन इसमें अल्लाह की हिकमत है ताकि शरीयत ऐन इंसानों की तबीयतों के मुआफिक हो जाए। अलम तालम, कि आपने नहीं जाना, अन्नल्लाह लहु मुल्कु समावाती वल अर्ध, कि अल्लाह के लिए है आसमानों और जमीन की बादशाहत। वमा लकुम मिन दूनिल्लाह, और नहीं है तुम्हारे लिए अल्लाह के अलावा मिन वलीयिन वला नसीर, कोई मददगार, कोई हिमायती, वलीयिन कोई हिमायती, वला नसीर और ना ही मददगार। अम तुरीदूना, या तुम चाहते हो, अन तसअलू रसूलकुम, कि तुम अपने रसूल से सवाल करो, कमा सुइला मूसा मिन कबल, जैसे मूसा अली सलाम से सवाल किए गए इससे पहले। लेकिन याद रखो, वमन यतबद्दलिल कुफ्र बिल ईमान, जो कुफर को बदलेगा ईमान के बदले में, फकद दल्ल सवा सबील, ईमान को छोड़कर जो कुफर को लेगा ना बदले में, तो वो सीधे रास्ते से गुमराह हो गया। तो तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसे सवालात ना करो, ना इस अंदाज में करो जिस तरह के मूसा अलैहि सलाम से सवालात किए गए, या जिस अंदाज में सवालात किए गए। अहले ईमान, तुम ऐसा ना करो। वद्दा कसीरु मिन अहलिल किताबी, अहले किताब में से तो बहुत ज्यादा ये चाहते हैं कि लो यरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफारा, कि तुम्हें लौटा दें तुम्हारे ईमान के बाद कुफर की हालत में। अहले किताब में से बहुत ज्यादा क्या चाहते हैं कि तुम्हें तुम्हारे ईमान के बाद कुफर की हालत में लौटा दें। क्यों ऐसा कर चाहते हैं? फरमाया हसद मिन इंद अनफुसिहिम, अपनी नफ्सों की तरफ से हसद की वजह से। क्यों हसद था, इसका तज़किरा गुजर चुका है। अच्छा, ये हसद से पहले भी एक चीज गुजरी, और वो क्या है?
مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ, حق ان کے لیے واضح ہو چکا ہے. یہ نہیں کہ وہ حسد اس لیے کرتے ہیں کہ انہیں واقعی حسد کرنا چاہیے, حق انہوں نے پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں, شریعت اسلامیہ سچی ہے, قرآن مجید سچے, حق واضح ہو چکا ہے, لیکن پھر بھی وہ حسد کے اندر پڑے ہوئے ہیں. فَعْفُوا وَاصْفَحُوا, معاف کیجئے, درگزر کیجئے, حتی یأتی اللہ بأمرہ, یہاں تک کہ اللہ اپنا معاملہ لے آئے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اہل ایمان کو کہا جا رہا ہے کہ واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, تم انہی یہود و نصارہ کے مطلب انہی کے اعتراضات اور ان چیزوں میں نہ پڑے رہو, بلکہ تم نماز قائم کرو, زکاۃ دو. وما تقدموا لانفسکم من خیر, اور جو خیر تم آگے بھیجو گے اپنے جانوں کے لیے, تجدوہ عند اللہ, تم اللہ کے ہاں اس کو پاؤ گے. ان اللہ بما تعملون بصیر, بے شک جو تم عمل کرتے ہو اور اللہ اس کو دیکھ رہا ہے, بصیر ہے. اب وہ جو یہود نے کہا تھا نا کہ جنت میں صرف ہم جائیں گے, وہ اعتراض ہے. وقالوا, اور انہوں نے کہا, لن يدخل الجنت, ہرگز داخل نہیں ہوگا جنت میں, الا من کان یہودا او نصارا, مگر وہ جو یہودی یا عیسائی ہوگا. تلک امانیہم, یہ تو بس ان کی خواہشات ہیں. امنیت ان کی جمع, یہ تو بس ان کی خواہشات ہیں, تمنائیں ہیں. قل, کہہ دیجئے, ہاتو برہانکم, دلیل لاؤ. اگر تم سچے ہو نا کہ تمہارے علاوہ کوئی جنت میں نہیں جائے گا, تو پھر دلیل لاؤ, کیا ریفرنس ہے تمہارے پاس اس بات کا. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. بلا, کیوں نہیں. من اسلم وجہہ للہ, جس نے اپنے چہرے کو جھکا لیا اللہ کے لیے. اسلام ہوتا ہے فرما بردار ہو جانا, تو جس نے اپنے چہرے کو اللہ کے لیے جھکا لیا, وہو محسن, اور وہ احسان کرنے والا ہے, فلہ اجرہ عند ربہ, تو اس کا اجر ہے اس کے رب کے پاس. جو اللہ کا فرما بردار بن گیا, تو پھر اللہ کے پاس اس کا اجر ہے. ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون, اور ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے, نہ انہیں کسی چیز کا غم ہوگا اور نہ ہی انہیں کسی چیز کا خوف ہوگا اور نہ غم ہوگا. تو الحمدللہ, اللہ کی توفیق سے ہم نے 16 صفحات مکمل کیے. تو اب یہ جو آیت کریمہ ہے نا, آیت نمبر 113, انشاءاللہ یہاں سے ہم کل پڑھیں گے دوسرے پارے کے ساتھ ملا کر. تو آج چونکہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ سورۃ الفاتحہ کا تعارف بھی تھا جس میں ہمیں کچھ منٹس لگے, سورۃ البقرہ کا تعارف بھی تھا جس کے اندر ہمیں کچھ منٹس لگے. تو انشاءاللہ پہلا دن ہے, اس وجہ سے ٹائم اوپر گیا. ویسے الحمدللہ ہمارے سیشن کے اندر ٹائم 2.5 گھنٹے کے اندر ہی پارا مکمل ہوتا ہے, لیکن چونکہ پہلا دن تھا تو یہ ساری چیزیں تھیں. تو انشاءاللہ امید ہے کہ کل سے ہم اپنے وقت کے اندر اپنے پارے کو اللہ کی توفیق سے مکمل کیا کریں گے. تو ہم انہی 16 پیجز پر اکتفا کرتے ہیں, تاکہ اللہ کی توفیق سے کل ہم آیت نمبر جو ہماری آیت ہے جی 113, اس آیت سے شروع کر سکیں. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب, وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.